أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد ہماری گفتگو ہو رہی تھی عقیدہ قیامت کے حوالے سے. لاسٹ سنڈے پھر آپ لوگوں کی کیا ایکٹیویٹی رہی مجھے نہیں معلوم. لاسٹ سنڈے اوکے فائن, تو یہ نا سرپرائز. یعنی اس ٹاپک کو مزید آگے نہیں بڑھایا گیا. پھر معاد یا قیامت کے حوالے سے جو ہماری بات ہو رہی تھی اس کو تھوڑا سا مزید آگے بڑھانا ہے, اور آج جو پہلی چیز ہم نے ڈسکس کرنی ہے وہ ہے تناسخ, آواگوان. یہ جو نظریہ ہے تناسخ کا, یہ ایک آلٹرنیٹیو یا ایک سبسٹیٹیوٹ آپ کہہ لیجئے, ایک متبادل نظریہ جو قیامت کے حوالے سے پیش کیا گیا, تناسخ. اسی کا دوسرا نام آواگوان. یہ نظریہ خاص طور پر آریہ سماج یا ہندوؤں کی جو مائتھولوجی ہے اس کے اندر آپ کو بہت زیادہ اس کا ذکر ملے گا. انہوں نے اس کو ایک سبسٹیٹیوٹ کے طور پر پیش کیا کہ جو عقیدہ قیامت ہمارا ہے یا عقیدہ قیامت کی جو ضرورت ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ والی چیز اس مقصد کے لیے بہت کافی ہے. اس نظریے کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر ایک انسان اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے, یعنی اس کی موت ہوتی ہے, تو اس کے جسم اور اس کی روح کا رشتہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ اب یہ جو روح ہے عقیدہ قیامت کے مطابق اسے واپس جسم کے اندر داخل کیا جائے گا میدان قیامت میں, جس کی وجہ سے وہاں پر ایک لفظ استعمال کیا گیا معاد, پلٹنا. انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہوگا, یہی دنیا ہے اور اس دنیا کے اندر جتنی روحیں ہیں وہ سب قدیم ہیں اور جو مادہ ہے وہ بھی قدیم ہے. اچھا, قدیم کا لفظ جو ہے وہ ہم خدا کے حوالے سے عام طور پر پڑھتے ہیں کہ جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو انسان کا جسم ہے اور انسان کی روح ہے یہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا, فارمز تبدیل ہوتی رہیں گی, اس کی جو شکلیں ہیں وہ بدلتی رہے گی. یہ تقریباً اگر آپ غور کریں وہ جو کنزرویشن آف میٹر کی جو بات ہوتی ہے تقریباً اس کے ساتھ جا کے لنک کر جاتی ہے. وہ روح کو تو خیر نہیں مانتے مگر وہاں پر جو میٹر کے حوالے سے بات کی جاتی ہے وہی بات یہاں پر بھی کہی گئی. انہوں نے ساتھ میں ایڈیشن یہ کیا روح کے حوالے سے کہ روحیں بھی قدیم ہیں, یعنی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہیں گی. ہوگا صرف یہ کہ اس کی جو فارم ہے وہ تبدیل ہوتی رہے گی. اچھا, جب فارم تبدیل ہوگی تو کیا ہوگا کہ مثلا اس وقت ایک انسان ہے اس کا انتقال ہو گیا, تو اب یہ انتقال کے نتیجے میں اس کی روح اس کے جسم سے جدا ہو گئی, اب اس کا دوسرا جنم ہوگا, پھر اس کے بعد تیسرا جنم ہوگا, پھر چوتھا جنم ہوگا, پانچواں جنم ہوگا, اینڈ تھنگس ول کنٹینیو. یہ اسی طریقے سے سلسلہ چلتا چلا جائے گا. پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جناب خدا کو مان رہے ہیں, ایسا نہیں کہ وہ خدا کو نہیں مان رہے ہیں, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم خدا کا انکار کر رہے ہیں, وہ عقیدہ قیامت کا انکار کر رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو معاملہ ہے وہ اسی طریقے سے چلے گا, اور انسان کے جو کرم یا انسان کا جو فیل یا انسان کی جو پرفارمنس اس دنیا کے اندر رہی ہے, دنیا نہیں پہلے جنم میں جو رہی ہے, اس کی بنیاد پر اس بات کو طے کیا جائے گا کہ اگلا جنم اس کا کیسا ہوگا اور اگلے جنم میں اس کو کیا بنایا جائے گا, یہ بھی اسی پہ ڈیپینڈ کرے گا. یعنی اس کو انسان بنایا بھی جائے گا یا نہیں بنایا جائے گا. ہو سکتا ہے اس کو چوہا بنا دیا جائے, اس کو گھوڑا بنا دیا جائے, اس کو شیر بنا دیا جائے, کتا بنا دیا جائے, سور بنا دیا جائے, کچھ بھی بنا دیا جائے. ڈیپینڈس آن ہز پرفارمنس, جو اس نے اپنے پریسیڈنگ جو پرانا جو جنم تھا جو اس کی پرفارمنس تھی اس کے مطابق اس کی روح کو کسی دوسری باڈی کے اندر داخل کیا جائے گا
हो सकता है कि वो बॉडी इंसान की हो सकता है वो किसी और जानवर की हो, मखलूक की हो, पत्थर की हो, कुछ और हो, मगर उसके अंदर उसको रखा जाएगा। ये है उनका नज़रिया आवागमन का। अब आप इसके बारे में थोड़ा सा मैं चाह रहा हूँ कि ज़ाहिर है कि आप लोगों ने सुना तो होगा, ऐसा तो नहीं है कि पहली मरतबा ये बात आपने सुनी हो, मुमकिन है कि ये नाम इस तरीके से आपने पहली मरतबा सुना हो, मुमकिन है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं है कि आपने पहली मरतबा सुना होगा। हिंदुस्तान के अंदर ये कॉन्सेप्ट बहुत डिस्कस होता है, बहुत, पहला जन्म, दूसरा जन्म, तीसरा जन्म, सात जन्म, जन्म जन्म, ये बहुत चलता है। और इसकी बेस पर फिर उनकी शायरी भी है, जो शायरी है उसके अंदर भी होता है कि जब मसलन वो जो साथ निभाने की बात होती है तो हम जन्म जन्म तक साथ निभाएंगे और सात जन्म तक साथ, ये सारी चीज़ें वो उसी की बेस पर है। तो अब आप इसके हवाले से ज़रा देखिएगा और अपना एक क्या आपके जहन में आता है कि ये तनासुब और आगान का जो नज़रिया है, क्या ये नज़रिया वाकयान कयामत का एक सब्स्टिट्यूट हो सकता है या नहीं हो सकता है, क्या आपके जहन के अंदर आता है कोई आप लोगों का फीडबैक फौरी? नहीं आ सकता। वजह यानी जो पिछले जन्म के अंदर उसने अच्छा काम किया वो चलता चला, नहीं ऐसा नहीं है, वो ये नहीं कह रहे, वो ये कह रहे हैं कि पिछले जन्म के अंदर जो किया है उसकी बुनियाद पे अगले जन्म का डिसाइड होगा। अब अगले जन्म के अंदर वो अच्छा परफॉर्म कर ले, अगले जन्म के अंदर वो अच्छा परफॉर्म कर ले तो थर्ड जन्म जो अच्छा हो जाएगा। आई गेटिंग द पॉइंट? वो ये नहीं कह रहे हैं कि जो पहला जन्म है उस पहले जन्म के अंदर जो कुछ हुआ उसी की बुनियाद पर आखिर तक चलेगा। आखिर तो कुछ है ही नहीं इसके अंदर, ये बात ध्यान में रखिएगा, इसमें आखिर तो कुछ है ही नहीं ना, तो चलता ही चला जाएगा और पीछे भी चलता चला जा रहा है। ना पीछे कोई एंड है ना आगे कोई एंड है। जी सर, ये जो कह रहे हैं सेवन बर्थ्स और सेवन, तो सेवन नहीं, इनफाइनाइट, अनलिमिटेड, तो सात तो एक मुहावरा है उनका। तो सर, ये जो दुनिया है, अगर उन्होंने जो कहा कि पहले दफ़ा जब पैदा होगा उसके अंदर जो काम करेगा, यानी वो उसका इम्तिहान का दौर था, सही है, और नेक्स्ट में जब जाएगा तो उसका रिजल्ट मिलेगा, तो एक ही जगह पर इम्तिहान और रिजल्ट कैसे मिल सकता है? रिजल्ट की जगह उससे बेहतर होनी चाहिए ना, अगर उसने अच्छा काम किया है तो उससे बेहतर जगह पर उसको रिजल्ट मिलना चाहिए, उसी जगह पर रिजल्ट। अभी तो हम फेयर एक एनालिसिस करना चाह रहे हैं ना, एक फेयर, यानी मैं कोई कंक्लूडिंग कोई रिमार्क्स नहीं दे रहा इसके ऊपर, लेकिन ये जो आप कह रहे हैं ये तो आपका एजम्पशन है ना, यानी वो कह सकते हैं कि ये तो मुसलमानों का एजम्पशन है, ये तो इस्लाम की आप बात कर रहे हैं, वरना क्या मसलन इस्लाम की नज़र में क्या इस दुनिया के अंदर जो इंसान करता है उसका कुछ ना कुछ उसको यहाँ पर नहीं भुगतना पड़ता? फिरौन के साथ नहीं हुआ, नमरूद के साथ नहीं हुआ, शद्दाद के साथ नहीं हुआ, आप ये कह सकते हैं हर एक के साथ नहीं होता, उसी के लिए उन्होंने क्या कहा, आप ये कह सकते हैं हर एक के साथ तो नहीं हुआ, बहुत से जालिम हैं जो यहाँ पर छूट जाते हैं, मर जाते हैं, तो उसके लिए उन्होंने एक चीज़ निकाली, उन्होंने कहा कि ठीक है साहब, यहाँ पर अगर नहीं हुआ तो दूसरा जन्म होगा और उसके अंदर उसको कुट लग जाएगी, इसी दुनिया के अंदर कुत्ता बना देंगे, और क्या सज़ा चाहिए आपको, आप और क्या सज़ा देना चाहते हैं कि उसको कुत्ता बना दिया, उसको मिसाल के तौर पर सुअर बना दिया, सब बात समझ रहे जी? इधर से भी कोई हो तो रेडी रहिएगा जी। बढ़ने से क्या मुराद? बहुत वैलिड है, बहुत वैलिड है, कोई और इसको एलोबरेट करेगा? सर, हजरत आदम और बीवी हवा, ये एक थे ना, एक मर्द और औरत थे, तो अगर वही थे और वही मतलब दोबारा मर के दूसरी फॉर्म में जिंदा होने थे तो दूसरे इतने सारे इंसान कैसे पैदा हुए?
ओके फाइन, कीप इट, रखिए इसको। और कुछ इस तरफ से फ्रॉम लेडीज साइड? नथिंग। और कोई इधर आइए। एक बहुत अच्छा दो सफ़े का एक आर्टिकल है नकन साहब का, किताब का नाम है निज़ाम ज़िंदगी। ये अब तो इस तरह से नहीं छपती है, ये पुराना प्रिंट है मेरे पास और नया प्रिंट इसका आने लगा है, ये खुशकिस्मती है। बहुत ही अच्छी किताब है ये, एक्सेलेंट। इसके अंदर कयामत में, इन कयामत के बारे में इनके तकरीबन 3-4 सफ़े हैं और उन 4-5 सफ़ों के अंदर उन्होंने अवगान का जो नज़रिया है उसके ऊपर भी कुछ कमेंट्स पास किए हैं, 6 से 7 पॉइंट्स हैं। उसको ज़रा सा देखिएगा और उसको भी मैं यहाँ पर आपके सामने लिस्ट भी करता हूँ। उसमें वो वाला पॉइंट भी है जो ये भी कह रहे थे थोड़ी देर पहले, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो इन्होंने रेस किया है, थोड़ा सा उसका एलिब्रेशन के अंदर इशू है। फरमाते हैं कि जजा और सज़ा के लिए इस ज़िंदगी के बाद एक दूसरा दौर मुकर्रर है। ये तो मुसलमानों का, इस्लाम का जो नज़रिया है, जहाँ नेक और बद आमाल का अच्छा और बुरा बदला दिया जाएगा। ये तमाम मुसलमानों का मुत्तफ़िका अकीदा है, मगर आर्या लोग जजा और सज़ा के लिए एक दूसरी सूरत तजवीज़ करते हैं जिसका नाम है तनासुख। इसके माना यह है कि इंसान की रूह एक जन्म में जो नेक आमाल या बद आमाल करती है उनका बदला दूसरे जन्म में दिया जाता है, हाँ दूसरे इंसान के कालिब में, यानी इंसान ही हो मगर दूसरा इंसान हो, या जानवर, दरख्त या पत्थर की शक्ल में। उनका ख्याल है कि रूह और मादा दोनों कदीम हैं। ये एक बुनियादी तरीन बात है, इसको जहन में रखिएगा कि इसके अंदर पहली चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है वो ये कि रूह भी कदीम है और मादा भी, रूह व मादा। खुदा हमेशा से हमेशा रहेगा, हमेशा से ये काम कर रहा है, खुदा हमेशा से हमेशा रहेगा, हमेशा से ये काम कर रहा है, हमेशा ये काम करता रहेगा। उनका व्यू पॉइंट समझिएगा, उनका व्यू पॉइंट ये है कि खुदा हमेशा से दुरुस्त है, तो आप किसी ऐसे नुक्ते को फ़र्ज ही क्यों कर रहे हैं कि जब खुदा हो और मखलूक ना हो। उनका कहना ये है खुदा हमेशा से है और हमेशा से ये काम कर रहा है, जब से खुदा है तब से ये है, खुदा हमेशा से जी हाँ, ये हमेशा से जी हाँ, उनका ये कहना है। ये अपने तौर पर नहीं है, खुदा अपने तौर पर है। उनका कहना है खुदा जो है वो वाजिबुल वजूद है, मुस्तकिल है, परमानेंट है, डज नॉट रिक्वायर सपोर्ट फ्रॉम एनी बडी, मगर जो उसकी मखलूक है उसको तो सपोर्ट चाहिए, लिहाजा खुदा ने जिसको पैदा किया है उसको खुदा की सपोर्ट चाहिए, एंड दैट्स ऑल। वो अपने वजूद के अंदर अपने मालिक और अपने खालिक के मोहताज है, मगर क्या ये हमेशा से? जवाब जी हाँ, ये हमेशा से है, ये उनका कहना है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि रूह और मादा दोनों कदीम हैं और रूह बराबर मुख्तलिफ जिस्मों में चक्कर लगाती रहती है और ये आवागान का चरखा बराबर चलता रहता है और कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। ठीक हो गया। इस पर अल्लामा सैयद अली नक़वी साहब तबसरा फरमाते हैं कि ये मज़हब अकली हैसियत से बिल्कुल ग़लत है। अब ये ऑब्जेक्शन जो है ना, इस ऑब्जेक्शन के नेचर को समझिएगा। वो ये कह रहे हैं अकली हैसियत से बिल्कुल गलत है। अकली हैसियत का मतलब ये होता है कि अगर मैं इसको लॉजिकली सोचता हूँ तो सही नहीं हो सकता। उसमें से एक पॉइंट वो था जो इन्होंने भी रेस किया था कैसे ये अकली हैसियत से गलत है, इस ऑब्जेक्शन को देखने के लिए। ये जो पॉइंट है कि अकली एतबार से गलत है, उसके ज़ेल में क्या नुकात बनते हैं, अब ज़रा सा इसको देखते जाइए। जजा और सज़ा का असली राज हकीकतन उसका एहसास राहत या अलम में मुजमर है। आप जजा और सज़ा जब देना चाहते हैं तो पर्पज़ क्या है उसका, कि आपको ये पता चले कि ये जजा आपको मिल रही है, ये सज़ा आपको मिल रही है। आप मेरी बात समझ रहे हैं?
अगर मैं ये कहूँ कि जनाब अली ये आपको सज़ा मिल रही है आपके उस अमल की वजह से, तब तो ठीक है, समझ में आ रहा है कि साहब ये मैंने गलत अमल किया था, आई शुड नॉट हैव डन दिस, यही तो पछतावा लाएगा, यही तो दिल में अफसोस लाएगा ना कि काश मैंने ये ना किया होता तो मुझे ये सज़ा ना मिलती, ठीक है जी। और दूसरा होता है इंसान खुदा का शुक्र अदा करता है, अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने काम किया तो देखो आज कितना अच्छा उसका रिवॉर्ड मुझे मिला। जब आपको पता ही नहीं है कि ये मुझे सज़ा मिली किस चीज़ की है, अगर एक शख्स इस दुनिया के अंदर किसी बीमारी में मुब्तला है, उसको नहीं पता है कि ये बीमारी उसके लिए सज़ा है उसके पिछले जन्म के किसी अमल की वजह से, तो ये सज़ा क्या है? फिर उनको ये तो पता चले कि तुमने इतने बच्चों को कत्ल किया लिहाजा उसकी सज़ा तुमको ये मिल रही है। यजीद को पता तो चले कि तुमने करबला के अंदर ये करवाया था लिहाजा तुमको ये सज़ा मिल रही है। उसको एक फ्रेश आपने जन्म दे दिया और पिछली मेमोरी वॉश, पिछली मेमोरी कोई नहीं है उसके पास, वाइप आउट हो चुकी है, तो अब वो माने क्यों? सबसे पहले कि ऐसा कुछ किया था, पता नहीं किया होगा, अब ये सारा क्या होगा, होगा होगा पे चलेगी बात, कि उसने पिछले जन्म में कुछ ऐसा किया होगा कि जिसकी वजह से उसको ये भुगतना पड़ रहा है, उसने पिछले जन्म में कोई अच्छा काम किया होगा जिसकी वजह से उसको इस जन्म में ये फायदा मिल रहा है, तो ये होगा होगा पे चल रहा है मामला, कयामत में ये नहीं है। कयामत के अकीदे के अंदर ये है कि जनाब आपको बाकायदा आपकी चार्जशीट दी जा रही है, मैं ये अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा व मैं ये अमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, कि दुनिया के अंदर माफ़ा माफ़ी करवाओ अलग बात है, वरना वहाँ पर अगर पहुँच गए तो ज़र्रा बराबर खैर भी अगर किसी ने किया होगा तो वो भी देखेगा, ज़र्रा बराबर शर किया होगा तो वो भी देखेगा, वो खुदा अपनी रहमत से माफ़ कर दे बता कर कि था तो सही है गड़बड़ मगर अब मैं माफ़ करता हूँ, ये एक अलग चीज़ है, वो बिल्कुल एक अलग चीज़ है कि बाज़ केसेस के अंदर खुदा अपनी रहमत से माफ़ कर दे शफ़ात से माफ़ कर दे वो एक अलग चीज़ है, मगर ये है कि उसको पता ही नहीं है, उसको मालूम ही नहीं है, ये नहीं होगा। उसको पता चलेगा, उसको मालूम होगा और फिर उसका हिसाब किताब करने के बाद फैसला कर दिया जाएगा। तो पहली चीज़ जो यहाँ पर एक ऑब्जेक्शन आता है और ये बड़ा वैलिड ऑब्जेक्शन है कि एहसास राहत अलम सज़ा क्यों जज़ा क्यों, नहीं पता। ये एक बुनियादी जो इशू आता है वो ये वाला आता है कि जज़ा और सज़ा का असली राज हकीकतन उसका एहसास राहत या अलम में मुजमर है जो इंसान को हासिल होती है और जिसका ताल्लुक शऊर व इधराक से है और इस तनासुख की सूरत में बिल्कुल मफकूद है, मफकूद है यानी नहीं पाया जाता, क्योंकि जब कोई रूह नए जन्म में आती है तो उसे कोई एहसास नहीं होता कि इसके पहले जन्म में क्या किया था, कि उसने पहले जन्म में क्या किया था और उसका क्या बदला हो रहा है। यह हुआ एक पॉइंट। अब दूसरे पॉइंट की तरफ आइए, इसके अलावा अगर उसको नया जन्म जानवर या दरख्त या पत्थर का हासिल हुआ तो चूंकि इस आलम में अक्ल व शऊर ही मफकूद होता है इसलिए अब इसके अमाल ऐसे नहीं समझे जा सकते जो सज़ा और जज़ा का तकाजा रखते हों। क्या समझे इससे? एक तो ये है कि आपने इंसान को दूसरे इंसान ही के जन्म में मान लिया कि वो आया, तब तो चलो ठीक है, यानी दिस ऑब्जेक्शन रिमेन्स एट इट्स प्लेस, मगर आपने कहा कि ठीक है अभी भी एक इंसान ही बना है ना, तो इंसान होता है जो अपने इख्तियार से कुछ करता है, अगर इख्तियार की बहस को आप माइनस कर दें तो फिर कोई सज़ा और जज़ा की तो बात ही नहीं थी। तो यहाँ पर तो बात यह है कि नहीं, अपने इख्तियार से इंसान ने ये बुरा किया जिसकी वजह से उसको सज़ा मिली, मगर ये तो उस वक्त है ना कि जब दूसरा जन्म आपका इंसान का तो हो तब तो ये चरखा आगे बढ़ेगा, लेकिन दूसरा जन्म अगर पत्थर का है तो पत्थर के पास एक्शन करने के लिए इख्तियार क्या है, उसके बाद अपनी चॉइस क्या है, उसको एक पत्थर को चट्टान बना दिया, पहाड़ बना दिया, कुछ भी बना दिया और रख दिया, तो अब ये जन्म कौन सा है कि जिसके अंदर मौत वाकई हो रही है, क्या है इसके अंदर? इंसान में तो आपने कहा कि रूह निकल रही है और एक इंसान जो है वो उसका जिस्म अलग हो रहा है, रूह अलग हो रही है, ठीक है, फिर हम ये कहेंगे कि उसने अपने आमाल में ये किया था और वो किया था, मगर अब इसने क्या किया है, ये तो पड़ा हुआ है,
درخت ہے تو اس کو اپنے نیچرل اسٹائل کے اندر ہی جس طریقے سے گرو کرنا ہے وہ گرو کرے گا. آپ بات کو سمجھ رہے ہیں کہ اگر پتھر وغیرہ میں دوسرا جنم ہو گیا تو اختیار ختم, اختیار ختم. جب اختیار ختم تو پھر اب آگے یہ کیوں چلے گا؟ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے یہ بھی, فرمائیے. ایگزیکٹلی یہ آبجیکشن ہے نا, یہ تو آبجیکشن ہے, یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. دس از دا آبجیکشن جس کا جواب دینا ہے ان کو, نہیں ہے جواب اس کا. تو پھر یہ فرماتے ہیں کہ لہذا کوئی وجہ نہیں کہ یہ روح پھر کسی دوسرے قالب میں جائے, اور اگر وہاں جائے تو اسے نہ کوئی راحت ہونا چاہیے اور نہ کوئی تکلیف. یعنی یا تو اگر آپ ڈال بھی دیں تو اسے نہ کوئی راحت ہونی چاہیے نہ کوئی تکلیف. حالانکہ ان کے خیال میں روح کا سلسلہ تناسخ کبھی ختم نہیں ہوتا, اور سعادت و شقاوت یعنی راحت و تکلیف سے دنیا کا کوئی ذی روح بالکل خالی نہیں ہے. یہ ہو گئے دو پوائنٹس. ناؤ کم ٹو دا تھرڈ پوائنٹ. پھر یہ دیکھیے کہ روحیں حادث نہیں قدیم ہیں. اب اس والے نقطے کی طرف وہ آ رہے ہیں. پھر یہ دیکھیے کہ روحیں حادث نہیں ہیں قدیم ہیں, یعنی ابھی جو ہم بات کر رہے تھے وہ آگے کی بات کر رہے تھے, اب ہم بات کر رہے ہیں پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نئی روحوں کی پیداوار تو ہوگی نہیں, ٹھیک ہے جی. یعنی ہم فرض کر لیتے ہیں کہ ایکس تعداد ہے روحوں کی, تو اب یہ ایکس پلس وائی نہیں ہونا اس نے, جیسے کہ جتنی تھیں اتنی ہی ہیں اتنی ہی رہیں گی. تو یہ ایکس ہے, ایکس پلس ون نہیں ہوگی, ایکس پلس ٹو نہیں ہوگی, ایکس پلس وائی نہیں ہوگی, ایکس پلس زیڈ نہیں ہوگی, کچھ نہیں ہوگا, جتنی ہے اتنی رہے گی. کلیئر؟ اب غور کیجئے کہ ازل میں سب روحیں قالب انسانی میں تھیں یا کچھ حیوانات اور کچھ نباتات اور کچھ جمادات کی صورت میں. ازل کا مطلب ہمیشہ سے, ٹھیک ہے جی. کیا سلسلہ تھا؟ کچھ انسانی قالب میں تھی وہ روحیں, یعنی انسان کے پیکر میں تھی, کچھ دوسری مخلوقات کے پیکر میں تھی. کیا سلسلہ تھا؟ کچھ تو ہوگا. اس صورت میں اول تو کوئی باعث ہی اس کا نہیں معلوم ہوتا کہ کچھ روحوں کو حیوانات یا نباتات یا جمادات کی شکل میں رکھا جائے, جبکہ یہ ان کی بدعملیوں کا نتیجہ ہے. پہلی مرتبہ سے مراد آپ جب بھی پہلا مان لیں, ہمیشہ ہمیشہ کا معاملہ جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ لے لیں. بھئی یہ کہاں جو چل رہا ہے اس کو پہلی مرتبہ, دوسری مرتبہ, تیسری مرتبہ, جب بھی آپ نے بنایا, انسان کیوں بنایا؟ جب انسان بننا اس بات کی وجہ سے تھا کہ کچھ نیک کرے گا تو اس کو اوپر لے کر آئیں گے نا, کہ جانور تھا وہ تو نچلا ہو گیا, جانور سے اس کو اپ گریڈ کیا اور لے کر آ گئے انسان کے قالب کے اندر, ٹھیک ہے جی. پہلی مرتبہ جو یہ بنا تھا تو کس بنیاد پر بنا تھا؟ پہلی مرتبہ تو اس نے کوئی پرفارمنس نہیں دی تھی. اگر یہ مان لیا جائے کہ پرفارمنس ہی کی بنیاد پر اس کو کوئی قالب ملتا ہے, کوئی وجود ملتا ہے, تو وہ جو وجود اس کو مل رہا ہے پہلی مرتبہ, وہ کس بنیاد پر مل رہا ہے؟ اور بدعمالیاں حادث چیز ہیں جو بعد کو ہو سکتی ہیں. عمل تو ایک ایکشن ہے نا, کہ وجود ہوگا پھر وہ ایکشن ہوگا. آپ نے اس کے بارے میں یہ کہا کہ روح جو ہے وہ تو ہمیشہ سے ہے. اب روح کسی پیکر کے اندر آئے, پیکر کے اندر آنے کے بعد پھر وہ کوئی پرفارمنس کرے, حادث کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کو کیا جائے گا. قدیم جو ہے کہ جو ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے. یہ روحیں جو قالب انسانی میں ہیں یہ بھی مختلف طرح کے اعمال کریں گی, جن میں سے بعض حیوانات کے قالب میں جائیں گی, بعض نباتات اور بعض جمادات کے, اور پھر وہ کہ جو انسان کی شکل میں آئیں گی ان میں بھی یہ تفریق قائم رہے گی. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ افراد انسانی کی مردم شماری میں برابر کمی ہوتی رہے گی. دو پوائنٹس اس کے اندر آئے.
نمبر تین، پہلے انسان کیوں بنایا؟ جبکہ کوئی عمل نہیں تھا، سمجھ میں آ رہی بات؟ عمل کی بنیاد پر آپ بنا رہے ہیں ان کو کہ یہ بنے گا اور وہ بنے گا، جب پہلے عمل نہیں تھا، پہلے تو اس کی روح تھی، تو اس نے کون سا عمل کیا تھا کہ جس کی بنیاد پر آپ نے اس کو کوئی بھی شیپ دے دیا؟ وان. پھر اس کے بعد جو اگلا جو سبسیکوئنٹ پوائنٹ ہے، یہ ہے کہ مردم شماری کم ہونی چاہیے. جو تعداد ہے وہ گھٹنی چاہیے، بڑھنی نہیں چاہیے. روحیں تو اتنی ہی ہیں، ٹھیک ہے جی، ادھر تو کوئی پرفارمنس ہے نہیں کہ وہ پتھر سے ادھر آ جائے، یہ ہو جائے، کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس. تو اب انسان جو ہے، کچھ ہیں جو اچھا پرفارم کر رہے ہیں، کچھ ہیں جو برا پرفارم کر رہے ہیں. جو اچھا پرفارم کر رہے ہیں وہ اسی طریقے سے ریٹین کریں گے اگلے جنم کے اندر، اچھی لائف کے ساتھ، ٹھیک ہے جی. اور جو برے ہیں وہ کیا کریں گے؟ یا وہ اسی انسانی قالب کے اندر ان کا اسٹیٹس جو ہے وہ انفیریئر ہو جائے گا، ٹھیک ہے، کینسر ہو گیا، یہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، تم ہے، یہ ساری چیزیں ہونے لگیں گی، خدا نہ کرے. اور پھر ایک اسٹیپ کیا ہے کہ وہ بالکل ہی باہر آ جائے گا، انسان ہی سے وہ باہر آ جائے گا. کتا بنا دیا، یہ بنا دیا، وہ بنا دیا، ٹھیک ہو گیا جی. جیسے ہی وہ ادھر گیا تو ادھر تو کوئی پرفارمنس نہیں ہے چوائس کے ساتھ کہ واپس یہاں پر آئے. تو اب ہونا یہ چاہیے کہ جناب علی، یہ جتنے بھی انسان تھے اور کانسٹنٹ ہے، نیا تو کسی نے بننا نہیں ہے، تو اب ہونا یہ ہے کہ وہ جو ایکس اماؤنٹ ہے وہ اتنی ہی رہے گی. انسان سے اس کو یہاں سے فلٹر ہونا ہے، باہر نکلتے جانا ہے. تو فرض کیجئے ایک کروڑ تھے، تو آہستہ آہستہ ہوگا کیا کہ ایک کروڑ میں سے کم ہو جائیں گے، 90 لاکھ ہو جائیں گے، 80 لاکھ ہو جائیں گے، ستائی، تو الٹا ہو رہا ہے. ہمارا جو آبزرویشن ہے وہ کیا ہے؟ ہمارا آبزرویشن یہ کہ 7 ارب تقریباً ہو چکے ہیں انسان، یہ بڑھ کے سر ہیں، ان کو بڑھنا نہیں چاہیے، ان کو گھٹنا چاہیے. مردم شماری جو ہے، سینسس جو ہے، اس کے مطابق اس کو کم ہونا چاہیے، اس کی تعداد گھٹنی چاہیے. مگر اس کی تعداد گھٹ نہیں رہی ہے، اس کی تعداد بڑھ رہی ہے. یہ چوتھا پوائنٹ ہے اس کا. فرمائیے. یہ وہ نہیں کہہ رہے نا، یہ بات کہاں رکھا ہو، وہ کہاں رکھا ہو. یہ جو آپ کہہ رہی ہیں وہ تو اس صورت میں ہے نا کہ جہاں پر آپ نے کہا کہ گوڈاؤن ہے ادر دین دس ورلڈ، وہ اس بات کو نہیں کہہ رہے. وہ کہہ رہے جسم بھی قدیم ہے، روح بھی قدیم ہے، ٹھیک ہے جی. یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، جب توہم پر کوئی نظریہ قائم کیا جائے گا نا، تو اس میں یہ پرابلمس آئیں گے. جو چیزیں آپ کے مشاہدے سے باہر ہیں وہ غیب کہلاتی ہیں، جو آپ کی آبزرویشن کی رینج سے باہر ہے. یہ ساری بحث کیوں ہو رہی ہے؟ اس لیے کہ یہ چیزیں آنکھوں سے چیک نہیں کی جا سکتی. آپ اس کو ٹچ کر کے چیک نہیں کر رہے ہیں، کوئی لیب ٹیسٹ نہیں ہو رہا اس کا. یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو آپ کی آبزرویشنل رینج سے باہر ہیں. جو آپ کی آبزرویشنل رینج سے باہر ہوگا وہی کہلائے گا غیب. جب وہ غیب ہے تو آپ کے پاس جاننے کا سورس کیا ہے؟ اسلام اس پر بہت اصرار کرتا ہے کہ آپ کے پاس جاننے کا سورس صرف ایک ہے، اور وہ ہے وحی. کہ کوئی رسول آپ کو بتائے، کوئی نبی آپ کو بتائے. آپ جو کچھ بھی کریں گے، میں جو کچھ بھی کروں گا، وہ ٹمک ٹوئیاں ہیں، ادھر ادھر کے خیالات ہیں کہ جن کو جوڑ کر آپ ایک نظریہ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ فالٹی ہوگا، اس میں فالٹس آنے ہی آنے ہیں فار شیور. اسی کو کہا جاتا ہے وہم. یہ بات ذہن میں رکھیے گا، سپرسٹیشن ہے نا، ایلوژن. آپ یوں ماننا چاہتے ہیں کہ ایسا ہے جبکہ ایسا نہیں ہے. یہ ہم کیوں کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے؟ اس لیے کہ آپ کے پاس سورس کیا ہے. وہ کہیں آپ کے پاس سورس کیا، ہم کہیں گے نبی. یہ نبی ہے، اس کا کیا ثبوت ہے؟ معجزہ. وہ ساری چیزیں آپس میں لنکڈ ہیں. لیکن ورنہ انسان اپنی فطرت کے ہاتھوں مجبور ہے، یہ یاد رکھیے گا، وہ اپنی فطرت کے ہاتھوں اس بات کے اوپر انٹرنلی کنونسڈ ہے کہ غیب ہے تو صحیح، جو فطری ہے معاملہ،
कि वो कहते हैं मामला इस दुनिया से अलग है तो कुछ ना कुछ तो है, इसी की वजह से वो खोज में जाता है। जब वो खोज में जाता है और सही रास्ते पे नहीं जाएगा तो वो वहम का शिकार हो जाएगा। याद रखिएगा, आपने जो बहुत सारे अफराद को वहमी देखा है ना, उसकी एक वजह ये है, कोई मुझे ये कुछ कर देगा, ये मुझे कुछ कर देगा, ये मुझे कुछ कर देगा, क्या होता है? वो फितरी तौर पर इस बात को जान रहा होता है कि कोई है कि जो मेरी ऑब्जर्वेशन से बाहर है और वो मुझ पर इन्फ्लुएंस रखता है। ये बात ठीक है, यहीं से तो खालिकियत का और खुदा का पूरा अकीदा चलता है। जब आप उसको सही डायरेक्शन नहीं देंगे, फितरत के उस जज्बे को, उस तकाजे को, इल्म के ज़रिए से, वो इल्म जो वही की सूरत में आया हुआ है, अगर इसको स्ट्रीमलाइन नहीं करेंगे तो होगा क्या कि वो वहम की तरफ जाएगा, फिर वो तवहुमात सुपरस्टिशन की तरफ जाएगा। यहाँ पर भी अकीदा कयामत एक बिल्कुल अकली मामला है, यानी अकीदा कयामत से मुराद लफ्ज़ कयामत को आप हटा दीजिए, ये वाला कॉन्सेप्ट कि यार अच्छा किया है बुरा किया है ये कोई माकूल बात है कि इस दुनिया के अंदर जो मामला वो ख़त्म मान लिया जाए, हिसाब किताब ही ना हो, क्या ये हो सकता है? एक इंसान अकली तौर पर कहता है कि नो, इट इज़ नॉट गोइंग टू हैपन। तो फिर वो कहता है कि इसका होना क्या चाहिए? जब वो अपने तौर पर उसको करेगा, या तो वो इतना कहकर रुक जाता कुछ होना चाहिए मुझे नहीं मालूम क्या है, लेकिन कुछ होगा, यहाँ तक ठीक है। अब वो हिदायत का मुंतजर है कि हिदायत उसको मिले वही की रोशनी में, नबी का फरमान उसके सामने हो, कुरान वो खोले समझ में आए। लेकिन अगर वो उसको माइनस करके अपने तौर पर कुछ डिवेलप करेगा तो उस डिज़ाइन के अंदर ये फॉल्ट्स आएंगे। तो यहाँ पर ये फरमाते हैं कि अफराद इंसानी की मर्दमशुमारी में बराबर कमी होती रहे और ये तादाद बराबर घटती रहे, हालांकि मुशाहिदा इसके खिलाफ शाहिद है। मुशाहिदा यानी हमारी ऑब्जर्वेशन, इसके खिलाफ शाहिद है यानी इसके खिलाफ गवाह है। अगर ये कहा जाए कि हैवान और नबात और जमात के दौर से गुज़र के और सज़ा हासिल करके फिर रूहें पाक हो जाती हैं और इंसानों की शक्ल में ज़ाहिर होती हैं, तो ये अफराद इंसानी जो इस दौर को ख़त्म करके आने वाली रूहों के हामिल हैं, इनको ना रंज होना चाहिए और ना कोई राहत। अगर आप ये कहें कि प्योरीफाई हो गया, आ तो रही हैं भाई, इंसान की शेप में आ गई ना, अब इस वजह से वो तादाद में इजाफा हो रहा है, जबकि हम कह रहे हैं कि वहाँ पर उसके पास इख्तियार कहाँ था? क्या आप उसको प्योरीफाइड मान रहे हैं या ये कह रहे हैं कि उसने तरक्की कर ली? लेकिन फ़र्ज़ कीजिए ये मान लें, तो अब उसके बाद तो ये प्योरीफाई होकर जो नए अफराद बढ़ रहे हैं, ये तो प्योरीफाइड है ना, कि पिछले जन्म के अंदर उनको ठीक ठाक धो धुला कर साफ करके लॉन्ड्री के अंदर अच्छा बना के अब उनको इंसान बनाया गया। नाउ दे हैव बिकम गुड ह्यूमन बींग्स। तो अब जब ये इंसान बने, इनको फिर किसी किस्म का कोई दुख नहीं होना चाहिए। जो नए इंसान तादाद में इजाफा हो रहा है, जैसे कि हो ये रहा है कि वो पिछले जन्म के अंदर कुत्ता बनकर आए, सुअर बनकर आए, मार खा कर आए, ये करके सब कुछ होकर आए, अब यहाँ पर वो इंसान बने, ना उनको कोई बीमारी होनी चाहिए, ना उनको गुर्बत होनी चाहिए, ना उनके लिए कोई परेशानी होनी चाहिए, कुछ भी नहीं होना चाहिए, इसलिए कि ये तो अब उनको जज़ा मिल रही है, अब सज़ा तो है ही नहीं, सज़ा तो भुगत ली उन्होंने। आप समझ रहे, फॉलो कर रहे हैं इस बात को? तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, नए इंसानों को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। क्या नहीं बंदे, रंज और राहत के अलावा कोई पोजीशन नहीं, सही बात है, बिल्कुल ठीक है। अगली चीज, और ये भी वाकई बहुत वैलिड है, कि बहुत से वो बच्चे हैं जो पैदा होते ही मर जाते हैं, उन्हें दुनिया में ना चैन नसीब होता है ना तकलीफ, इसका कैसा हुआ? अगर उनका वजूद इसलिए उनको दिया जा रहा था कि सज़ा मिले या जज़ा मिले, तो उनको आना तो चाहिए ना जिंदा पैदा हुए और मर गए। ये पैदा होते ही मरना, ना उनको कोई जज़ा मिली ना कोई सज़ा मिली, तो इनको पैदा क्यों किया जा रहा था? आप मेरी बात समझ रहे? जबकि रूह के नए जन्म में लाने का मकसद सिर्फ जज़ा और सज़ा है, या तो आप ये कहते हैं कि नहीं इसके अलावा भी कोई पर्पज़ है, तो बात समझ में आती। लेकिन जब आपने ये कहा
کہ روح کے نئے جنم میں لانے کا مقصد صرف جزا اور سزا ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ اس کا دنیا میں آ کے مر جانا ہی اس کے جزا اور سزا کے لیے کافی ہے، سوچئے گا، تو پھر اس کے آگے سلسلہ چلنے کا کوئی باعث نہیں ہے، پھر اس کو یہیں پہ سٹاپ ہو جانا چاہیے۔ میکسیمم آپ یہ بات کریں گے کہ نہیں، یہ بچہ بس پیدا ہو کے جو مرا ہے نا، یہی اس کی سزا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے تو اس کو چانس ہی نہیں دیا کہ کچھ پرفارم کر سکے فردر، تو اب اس کا چرخہ یہاں پہ ختم ہو جانا چاہیے۔ جو آوگان کا چکر جو آپ چلا رہے تھے کہ بھائی یہ تو پیدا ہوا مر گیا، تو اب اس کے بعد اب اس کی روح کو کسی اور قالب کے اندر ڈالنے کی کیا جسٹیفیکیشن، سمجھ رہے؟ جبکہ روح کے نئے، اگر یہ کہا جائے کہ اس کا دنیا میں آ کے مر جانا ہی اس کے جزا و سزا کے لیے کافی ہے، تو پھر اس کے آگے سلسلہ چلنے کا کوئی باعث نہیں، جبکہ اس دور میں کچھ ایسے اعمال نہیں جس کے لیے سزا و جزا کا موقع ہو۔ اس سب سے قد نظر کر کے اس سلسلہ لامتناہی پر ایک اصولی اعتراض ہے، اور وہ یہ کہ جزا کے مفہوم میں یہ مضمر ہے، جب جزا آپ دے رہے ہیں تو اس کے مفہوم کے اندر یہ مضمر ہے کہ اس کے پہلے عمل مقدم ہے، کہ عمل پہلے ہے جزا بعد میں۔ اس لیے ایک ایسا نقطہ ماننا لازمی ہے کہ جہاں پر عمل ہو اور وہ بطور جزا نہ ہو۔ کوئی ایک ایسا نقطہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ جہاں پر عمل ہو اور جزا نہ ہو، اس کی بنیاد پر پھر یہ چرخہ آپ چلائیں گے تو قدیم تو نہ رہا پھر معاملہ۔ اس طرح یہ سلسلہ متناہی ہو جاتا ہے۔ متناہی کا مطلب یہ ہے کہ انفائنائٹ نہیں رہے گا، فائنائٹ ہو جائے گا۔ اور اب پہلے انسان کے متعلق یہ سوال ہوگا کہ وہ دنیا میں خوشی اور رنج دونوں سے خالی رہا ہوگا، حالانکہ یہ بالکل فطرت کے آئین کے خلاف ہے۔ اس لیے کہ پہلی مرتبہ جو انسان ہے اس کو اگر آپ سزا دے رہے ہیں، بیماری دے رہے ہیں، پریشانیاں دے رہے ہیں، تو کس بنیاد پر؟ اس لیے کہ یہ سب تو سزائیں ہیں، یا اس کو آپ عیاشی میں رکھ رہے ہیں تو وہ تو جزا ہے، اینڈ ہی ڈڈ نتھنگ، ابھی تو وہ پہلی مرتبہ آیا ہے۔ اب یہاں پر انہوں نے اس کو کنکلوڈ کر دیا، یہ پانچ پوائنٹس لکھے، چھٹا ساتواں میں نے نہیں لکھا، لیکن آپ کے لیے واضح ہے تو لکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، لکھوں کافی ہے، فیئر۔ اب جو آریوں کی طرف سے جو چیزیں آئیں ان کو ذرا دیکھیے۔ آریوں کی طرف سے تناسب کے ثبوت میں ان آیات قرآنی کو پیش کیا جاتا ہے جن میں بعض امم سابقہ کے مسخ ہونے کا تذکرہ ہے۔ یہ کیا ہے جی؟ آریوں نے، دیکھیے اب یہ واپس ذہن میں رہیے گا انڈیا کو، اب بیفور پارٹیشن تو یہ بہت زیادہ تھا، پارٹیشن کے بعد بھی ہے خیر، لیکن بیفور پارٹیشن تو بہت ہی زیادہ تھا۔ ایک ہی محلہ ہے، اس کے اندر ہندو بھی رہ رہے ہیں، مسلمان بھی رہ رہے ہیں، قرآن بھی موجود ہے، اویلیبل ہے، وہ لوگ بھی پڑھ رہے ہیں، ان کے جو خاص طور پہ جو پریسٹ ہیں، بڑے ہیں، پنڈت ہیں، وہ سارے پڑھ رہے تھے۔ تو اب ایسا نہیں ہے کہ وہ لوگ واقف نہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے، ان کو بھی پتہ ہے کہ قرآن کے اندر کیا موجود ہے، ہم کو بھی پتہ ہے کہ گیتا کے اندر کیا ہے، یا وید کے اندر کیا ہے، یا دوسری کتابوں کے اندر اپنشد وغیرہ کے اندر کیا ہے، معلوم ہے، پڑھ رہے ہیں ایک دوسرے کی کتابیں۔ تو اب ہوتا یہ تھا کہ بھائی ٹھیک ہے، آپ نے یہ آبجیکشنس کیے ہمارے اس نظریے کے اوپر، تناسخ جو ہمارا نظریہ ہے، آوگان جو ہمارا نظریہ ہے، اس کے اوپر آپ نے یہ آبجیکشنس کر دیے۔ مگر انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ جو آوگان کا نظریہ ہمارا ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ آپ کی کتابوں میں نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ اے مسلمانوں، آپ کی کتابوں کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے۔ بھائی کہاں ہے، کس جگہ پر ہے؟ تو انہوں نے ان آیتوں کو پیش کیا کہ جس کے اندر مسخ کرنے کا ذکر موجود ہے۔ مسخ، میم سین خے، آسان کیا ہوا تھا؟ نہیں، وہ کیس دوسرا تھا، وہ شمبا یا سیٹرڈے والا جو ایشو تھا۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ یہ جناب جو مسخ آپ کی کتابوں کے اندر آیا ہے، قرآن کے اندر، وہ یہی تو ہے جو ہم لوگ تناسخ کہہ رہے ہیں یا آوگان کہہ رہے ہیں، کہ یہ وہی چیز تو ہے جو آپ کی کتاب کے اندر مسخ قرآن کے اندر ہے۔ کونو قردتن خاسئین، کونو ہو جاؤ، قردتن بندر، ذلیل خاسئین، بن جاؤ، ہو جاؤ ذلیل بندر۔
قوم موسیٰ علیہ السلام کے اوپر یہ عذاب آیا، بالکل آیا. اب یہ ایک مثال کافی ہے نا، جو ان کا پوائنٹ ہے وہ سمجھنے کے لیے یہ مثال کافی ہے. کونو قردتن خاصین، قرد کہتے ہیں بندر کو، بالکل صحیح بات ہے. خاصین ذلیل، یہ ہمارا پوائنٹ نہیں ہے، کونو ہو جا، ہو گئے وہ، ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا کہ جناب آپ خود دیکھ لیجئے، سزا کے طور پہ تو بنایا ہے پروردگار عالم نے، خدا نے ان لوگوں کو، تو یہ جنم ہی تو تبدیل ہو رہا ہے. از اٹ دا کیس؟ آسان، اس کی یاداشت باقی ہے، مرے نہیں ہیں، اس کی روح نکلی نہیں ہے اس کے جسم سے. یہ بڑے بنیادی بیسک پوائنٹس ہیں، اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ آپ لوگ اس کی طرف متوجہ ہیں. کہ اگر آپ دیکھیں بیسک کیا ہے، بیسک یہ ہے کہ جناب علی آپ نے یہ کہا تھا کہ اس کی موت کے بعد اس کا دوسرا جنم ہو رہا ہے. یہ دوسرا جنم نہیں ہو رہا ہے، ایگزیکٹ بالکل ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ چوری کی سزا، آپ نے کہا ہاتھ کاٹ دو مثلا، ایک چوری کی سزا مثلا یہ آ جائے کہ صاحب اس کی ازغیب، اس کی شکل جو ہے اس کو تبدیل کر دو، وہ رہا وہی، اس کے اندر تبدیلی آئی ہے. یہ نہیں ہوا ہے کہ اس کی روح نکال کر کسی اور کے اندر ڈال دی ہے، ایسا نہیں ہوا ہے. ہوا یہ ہے کہ جناب وہی انسان ہے، وہی اس کی روح ہے، اس کی باڈی کے اندر ایک تبدیلی پیدا کی گئی ہے جس کی وجہ سے وہ بندر بن گیا. نہ یہ کہ اس کے انسانی پیکر سے روح نکال دی گئی اور ایک بندر جو بن رہا تھا اس کے اندر اس روح کو ڈال دیا گیا. دس از ناٹ دا کیس. جسم تبدیل کیا گیا، روح نکال کے کسی اور وجود کے اندر نہیں ڈالی گئی. یہ بہت بنیادی فرق ہے، ٹھیک ہے جی. یہ سزا ہے، بالکل سزا ہے، بے شک سزا ہے، دنیاوی سزا ہے. جیسے فرعون کو غرق کر دیا، نمرود کی ناک سے مچھر گز گیا، جو ہم نے کہا تھا کہ دنیا کے اندر بعض کیسز تو ہے ہمارے سامنے، عذاب آئے ہیں بعض افراد کے اوپر، قوموں کے اوپر آئے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح کی ایک سزا یہ والی ہے. پھر یہ لوگ مر گئے تھے، پھر یہ لوگ مر گئے. ایسا نہیں تھا کہ ان لوگوں کی نسلیں کوئی آگے چلی ہیں، یہ بھی نہیں ہوا، وہیں پہ وہ مر گئے اسی طریقے سے. تو کیس یہ والا اس کے ساتھ جڑے گا نہیں، مگر انہوں نے یہ والی بات آبجیکشن کے طور پر کہی. اب ذرا سنیے ان کو، فرماتے ہیں کہ آریوں کی طرف سے تناسب کے ثبوت میں ان آیات قرآنی کو پیش کیا جاتا ہے جن میں بعض امم سابقہ کے مسخ ہونے کا تذکرہ ہے، حالانکہ مسخ اس نتائج سے بالکل مختلف چیز ہے. وہاں روح اس جسد کو چھوڑتی نہیں ہے، جسد یعنی جسم، بلکہ اسی جسم کی شکل میں تبدیلی ہو جاتی ہے. اور تناسخ میں وہ پہلا شخص مر جاتا ہے، اس کی لاش بے جان ہو جاتی ہے، ہوتی ہے، اور یہ روح یہاں سے نکل کر کسی اور شکم مادر سے عنقریب متولد ہونے والے بچے کے اندر پہنچتی ہے اور اس کے ساتھ متولد ہوتی ہے. بھلا اس کو اس سے کیا تعلق؟ پھر یہ کہ مسخ صرف بعض امم کے لیے بطور دنیاوی عقوبت کے بیان کیا گیا، دنیاوی سزا کے بیان کیا گیا. اس سے کہاں یہ ثابت ہوتا ہے کہ عام نظام جزا و سزا کا یہی ہے اور اس کے علاوہ روز آخرت کوئی چیز نہیں ہے. از اٹ کلیئر؟ آپ لوگوں کے لیے واضح ہے نا. عقیدہ تناسب کے لحاظ سے انسانوں کے افعال اور ان کی زندگی کی نوعیت ان کی اختیاری نہیں ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یعنی اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، ہو سکتا ہے وہ خود بھی متوجہ نہ ہو اس بات کی طرف، یعنی جو آریہ والے. مگر غور کیجئے گا، یہ بات بہت ویلڈ ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ بھائی اب تو آپ کو سزا مل رہی ہے نا، تو آپ کا اختیار کہاں رہا؟ انسان ہوتے ہوئے بھی آپ کا اختیار کہاں رہا؟ سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں، فرض کیجئے کسی کو ٹی بی ہو گئی، خدا نہ کرے کسی کو ٹی بی ہو جائے تو وہ کیا کرے گا؟ کس کے پاس جائے گا؟ کیوں جا رہا ہے؟ کیوں؟ سزا ہے بھائی، آپ کو تو سزا ملی ہے، آپ علاج کروا رہے ہیں، کمال ہے یار، صحیح نہیں، ہونا ہی نہیں ہے، اللہ کی طرف سے ایک عذاب آیا ہے معاذ اللہ. کسی کو خدا نہ کرے کینسر ہو گیا، اب یہ ڈاکٹر لگے ہوئے ہیں، تحقیق کر رہے ہیں، ریسرچ کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے ٹی بی کسی زمانے کے اندر اتنا ہی کرونک تھا جتنا آج کل کینسر ہے، انسان مر جاتا. تو اب یہ جو تحقیق ہو رہی ہے کہ اس کا علاج دریافت کرو، تو غلط تحقیق ہو رہی ہے نا. کیوں تحقیق ہو رہی ہے؟
और वो इलाज दरियाफ्त भी हो गया, टीबी अब क्योरेबल है। आजकल कैंसर के अंदर लोग मर जाते हैं, हो सकता है कि 20 साल के बाद ना मरे, उसका भी इलाज हो जाए। तो ये इलाज जो आप दरियाफ्त करने की कोशिश कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये गलत काम कर रहे हैं, जैसे कि ये तो खुदा की तरफ से सजा है। और अगर वो लोग ये गलत काम कर भी रहे हैं तो कम से कम इलाज के लिए इस मरीज को नहीं जाना चाहिए, इसलिए कि इसको परवरदिगार ने सजा के तौर पर इस जन्म के अंदर ऐसा बनाया है। तो कोई दुखी नहीं है कि इलाज करवाए। अभी तो ये है कि भाई हंसी खुशी रहो इसी तरीके से, इसी सजा के अंदर, ताकि अगला जन्म अच्छा हो जाए। एज अ रिजल्ट आपकी पूरी ज़िंदगी क्रिपल हो जाती है, आपकी ज़िंदगी के अंदर कोई एक्साइटमेंट बाकी नहीं, कुछ भी नहीं। जो ही आया सो ही आया, जो है सो है, सब उसके अंदर तब्दीली तो हो नहीं सकती। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? अब उसका नतीजा क्या निकलता है? एक जागीरदार है, चौधरी साहब हैं, वडेरे साहब हैं, वो अगर जागीरदार हैं तो पिछले जन्म के अंदर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया होगा, जिसकी वजह से वो जागीरदार है। वो जो मजारा है जिसके पैर में जूती भी नहीं है और सुबह से शाम तक उसकी गुलामी कर रहा है, उसने पिछले जन्म के अंदर कोई बुरा काम किया होगा। तो उसका नतीजा ये है कि आप इस दुनिया के अंदर स्टेटस को चाहते हैं, तब्दीली कोई नहीं चाहते। आप नहीं चाहते कि इस दुनिया के अंदर कोई तरक्की हो, आप नहीं चाहते कि इस दुनिया के अंदर किसी किस्म का इर्तका हो, कुछ चीज़ें इवॉल्व हों, आगे की तरफ बढ़े, कुछ भी नहीं। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? ये इसका एक नतीजा निकलता है। फिर फरमाते हैं कि साबका दौर में जैसे अमाल किए होंगे उस तरह की ज़िंदगी इन्हें नसीब होगी। एक डाकू है तो वो इस डकैती पर मजबूर है, क्योंकि ये नतीजा है कि उसके पहले जन्म के अमाल का, और वो उसकी कुदरत और इख्तियार के हदूद से अब बाहर है। पिछले जन्म में जो हुआ हुआ, अब तो मुझे कुछ पता याद भी नहीं है भाई, लेकिन ये कि अब तो डाकू बन गया हूँ, इसलिए कि अल्लाह चाहता ये था कि मैं इस जन्म के अंदर ये गलत काम करूँ। इंसान का हर हाल माजी के साथ वाबस्ता है और माजी इख्तियार से बाहर, इसलिए इंसान का कोई दौर उसका इख्तियारी नहीं करार पाता, और इस तरह जजा और सज़ा का सवाल ही ख़त्म हो जाता है। और फिर सर इन लोग ये जो कोर्ट में जजमेंट वगैरह करते हैं, ये भी नहीं होनी, सब गलत हो गया, सब गलत हो गया, सब गलत हो गया, बिल्कुल सही। यानी ये सारे एतराज़ अब जो जबर वाले थे ना, वो सब आ जाएंगे यहाँ पर। इसके इख्तियार रहा कहाँ इसके ऊपर? उन्होंने कहा कि जब यहाँ पर इख्तियार ही नहीं रहा तो अब तो सज़ा के तौर पर हो रहा था, तो जो कुछ भी सज़ा के तौर पर हो रहा था वो उसने भुगता है, तो अब आगे जिसको आप कंटिन्यू करेंगे वो खुद भी गलत हो जाएगा। कंटिन्यू किस बुनियाद पर कर रहे हैं? इसलिए जो कुछ भी हो रहा है वो तो सज़ा है। बहरहाल अब देखिए कि अखलाक और आमाल की इसलाह के लिए जजा और सज़ा का कौन सा अकीदा ज़्यादा कारगर और मुफीद है। अब ये बिल्कुल दूसरी डायमेंशन है। अब तक जो बात थी वो एतराज़ था अकली एतबार से, कि भाई ये जो आप जो नज़रिया लेकर आए हैं उस नज़रिए के ऊपर ये ऑब्जेक्शन आ रहे हैं, फाइन। अब वो कह रहे हैं कि ये तो अकली ऑब्जेक्शन हो गए, लॉजिकल। अब आइए इस एतबार से देखिए कि भाई अखीरे क़यामत क्या करता है, अखलाकी एतबार से इंसान के अंदर क्या तब्दीलियाँ लेकर आता है। एक है खौफ खुदा, बीवेर, अगर ये किया खुदा को जवाब देना है, संभल जाओ खुदा को जवाब देना है, खुदा का अजाब है, खुदा की सज़ा है, खुदा की तरफ से ये नेमत, ये इंसान के आमाल को कंट्रोल करने के लिए बहुत मौसर है। यानी एक कंस्ट्रक्टिव फियर, एक खौफ खुदा उसके अंदर डेवलप करना, जिसके नतीजे में वो तजावुज़ ना करे, जिसके नतीजे में वो जुल्म ना करे। ये तो आपने खुली छुट्टी दे दी उसको। वो कहते हैं कि जनाब इसको इस एंगल से देखिए कि अखलाक और आमाल की इसलाह के लिए जजा और सज़ा का कौन सा अकीदा ज़्यादा कारगर और मुफीद है। एक तरफ ये अकीदा क़यामत रखिए, दूसरी तरफ ये अवगान रखिए, एंड देन लेट्स कंपेयर एंड सी हु इज़ मोर, विच वन इज़ मोर इफेक्टिव, कौन ज़्यादा इफेक्टिव है। फरमाते हैं कि मालूम होना चाहिए कि इंसान हकीकतन जो डरता है वो अपनी तकलीफ़ और नफ्स की अजियत से, कैसी ही हालत हो, मगर वो समझ ले कि इसमें कोई ईज़ा नहीं है तो वह हरगिज़ इससे कोई खौफ न करेगा। इंसान को आइंदा जन्म में किसी शक्ल में मुंतकिल हो जाना अफराद इंसानी को दहशत ज़दा और मुतासर नहीं करेगा। क्या हुआ ये? मुझे ये डर अगर हो कि मुझे तकलीफ होगी तब तो ठीक है। ये फरमाते हैं नकन साहब, अल्लामा सैयद अली नकवी साहब, ये बड़ा ही एक अजीब दावा है, सोचिएगा।
मगर वो समझ ले कि इसमें कोई ईज़ा नहीं है, मुझे जो बनाया जाएगा उसमें मुझे कोई ईज़ा नहीं है, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, तो वो हरगिज़ उससे कोई खौफ ना करेगा। इंसान को आइंदा जन्म में किसी शक्ल में मुंतकिल हो जाना अफराद इंसानी को दहशत ज़दा और मुतासर नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? सुनिए, क्योंकि वो जानते हैं कि जिस जन्म में वो ज़ाहिर होंगे उनकी फितरत और तबीयत उसी जन्म के मुताबिक होगी, और उन्हें हरगिज़ उसमें किसी अलम नफसानी और तकलीफ़ का एहसास ना होगा। ये तो पता ही नहीं होगा कि मैंने कुछ गलत किया था जिसकी वजह से यहाँ पर ये हो रहा है। दीवाना हो जाना, अब वो मिसाल दे रहे हैं, वो कहते हैं दीवाना हो जाना एक इंसान के लिए कितना ही काबिल अफसोस हो, पागल हो गया है, ठीक है जी, मगर ये अफसोस दूसरे करते हैं, दीवाना नहीं करता है। वो हरगिज़ इस पर मुतासिब नहीं है, बल्कि मुमकिन है कि उसमें एक कैफ और लज्जत महसूस करता हो। दीवाने बाश तगमे तू दीवा दीगरा खुरान, ये एक फारसी का शेर है, बहुत मशहूर है कि आकिल मबाश तगमे दीवानगी दीवानगा खुरी, कि आकिल मत बन वरना दूसरों का गम उठाना पड़ेगा। दीवाने बाश तू पागल हो जा, तगमे तू दीगरा खुरान, ताकि तेरा गम दूसरे उठाएं। उसके एक ये वो एक मस्ती है, लेकिन ये कि बात वाकई सोचने वाली है कि वो जो पागल हो गया है वो तो छूटा। अब तो हम ये कहेंगे, आप कहेंगे कि यार बेचारा देखो यार बहुत अच्छा आदमी था यार, क्या हो गया इसको यार, क्या हो गया, ये पागल हो गया है, दीवाना हो गया। ये तो आप और मैं कह रहे हैं, उसको तो पूछो, उसको तो कुछ नहीं पता है। एग्जैक्टली, मेमोरी लॉस हो गई तो सज़ा तो ना हुई ना बाबा, सज़ा तो ये हो गई कि ठीक है उसका एक नतीजा हमारे सामने आ गया, ये दूसरों के लिए इबरत बन गया, वो बिल्कुल ठीक है, मर गया तो गया ठीक है, ये वाला केस है उसका। और फिर अगर सज़ा की नौइयत, अब ये सुनिएगा, उस इंसान की उफ्ताद तबा के मुताबिक भी हो, जो आपने सज़ा उसको दी है वो तो उसकी उफ्ताद तबा के मुताबिक है ना, उसको तो उसमें मज़ा आना चाहिए था। क्या मतलब? मसलन गल्ले के चोर को चूहे की शक्ल में आपने पैदा कर दिया, वो जो गल्ला चुराया करता था, चूहा क्या करेगा, वही वो बोरी के अंदर सुराख करके गल्ला निकालेगा ना, और ये इंसान था क्या करता था, वो इंसान भी यही करता था, चोरी करता था, और आपने उसको बना दिया चूहा, तो बड़ा मज़ा आ गया उसको, ठीक है, दिस वॉज वॉट आई वॉज डूइंग अर्लियर ऑल्सो, वही आपने चूहा बना के उसे करवा लिया। मसलन गल्ले के चोर को चूहे की शक्ल, या पानी के चोर को मेंढक की शक्ल, और किसी बड़े मुकद्दस इंसान के कातिल को गाय की शक्ल, हालांकि इस ज़रिए से वो ख़ुद एक बड़े तबके के नज़दीक मुकद्दस और काबिल तआज़ीम हो गया। आपने गायें बनाया सज़ा के लिए, वो गायें तो ख़ुद मुअज़्ज़ज़ और मुकद्दस हो गई उसके लिए। ये आर्या समाज के ऊपर थोड़ा सा उन्होंने चोट की है, ये जो हिंदू नज़रिया है बहुत। अब ये आप देखिए, यानी ख़ुद लफ्ज़ों का सिलेक्शन आप देखिए, ये अहले ज़बान अल्लामा सैयद अली नफ़ी साहब, लफ्ज़ों का आप इंतखाब देखिए, उसको अप्रिशिएट करें। तंज भी किया हल्का सा, इस तरह से भी नहीं किया कि हर्ट हो जाए, और बात भी अपनी कह दी पूरी। वापस सुनिएगा, किसी बड़े मुकद्दस इंसान के कातिल को गाय की शक्ल, हालांकि इस ज़रिए से वो ख़ुद एक बड़े तबके के नज़दीक मुकद्दस और काबिल तआज़ीम हो गया। एक जुमले के अंदर सारी बात कह भी दी, और ऐसे कि अगर वो दूसरा जो ख़ुद भी पढ़े तो मुस्कुराए, वो कहे कि हाँ बात तो अच्छी लिखी है। हरगिज़ इस तरह की सज़ा का ख्याल वो नहीं है कि जो इंसान के दिलो दिमाग पर असर करे। जब आप ये कहते हैं ना कि साहब क़यामत एक इंसान को इन्फ्लुएंस करती है, ये वाला नज़रिया जो है वो इंसान को इन्फ्लुएंस इस तरीके से नहीं कर पाएगा, और उसको अपने आमाल की निगहदाश्त पर मजबूर करे, बरखिलाफ़ जज़ा व सज़ा की उन तस्वीरों के जो इस्लाम ने पेश की हैं, जिनमें ज़्यादा नुमाया एहसास राहत हो, वजदान तकलीफ़ हो, अलम का है। फिर अब अगर एक इंसान है वो अपने इख्तियार की वजह से अगर उससे मुतासर नहीं होता तो ठीक है, फिर तो आखिर में तो उसने भुगतना है, यही तो वो चीज़ है जिसे डराया जा रहा था कि नहीं करोगे तो ये होगा, तो अब नहीं किया तो भुगतो। लेकिन ये कि अगर नहीं करो और इस दुनिया के अंदर वो मुतवज्जे हो जाए कि अच्छा ये तस्वीर वहाँ पर बताई गई है, मुझे पता भी होगा कि ये गड़बड़ मैंने की है, इसकी वजह से मुझे मार पड़ रही है, और मेरे इख्तियार में है कि अगर मैं यहाँ पर ना करूँ तो मैं अपने आप को इस सज़ा से बचा सकता हूँ, अगर मैंने ये गलत कर लिया, अगर मैं तौबा कर लूँ स्टिल गुंजाइश मौजूद है कि ये करेक्शन आ सकती है। फिर आयतें एक तो उन्होंने पेश की, बेशक इस्लामी अकीदे में भी इस दुनिया की जजा व सज़ा का पता मिलता है, इस दुनिया में जजा व सज़ा का पता मिलता है, मगर
वो हर शख्स को ख़ुद उस जन्म में कि जिसमें उसने आमाल किए हैं, मुमकिन है कि उसको बाज़ नेमतें अदा हों उसकी किसी नेक अमल की जजा में, या कोई मुसीबत डाली जाए उसके किसी बुरे अमल की सज़ा में, मगर इससे रोज़ आखिरत की ज़रूरत और उसकी अहमियत पर कोई असर नहीं पड़ता। और ख़ुद ये ख्याल कि हमें हमारे अमाल का फल इस दुनिया में भी मिल सकता है, दुनिया को इस्लाह अमल की दावत देने का एक ज़रिया है। जिस तरह ये आयत कि इन्नल्लाह ला युगैरु मा बिकौमिन हत्ता युगैरु मा बिअन्फुसिहिम, खुदा उस वक्त तक किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो ख़ुद अपनी हालत बदलने के लिए तैयार ना हो जाए, जिसका मफाद यह है कि खुदा के इनाम व अता की तब्दीली उनके नफसानी हालात की तब्दीली का नतीजा होती है। इंसान के लिए इस्लाह नफ्स और उसके अमाल का जायज़ा लेने की एक बेहतरीन तहरीक है। जनाब ये था, ये आगान के ऊपर कुछ तबसरा, और ये ज़रूरी था इसलिए कि बहरहाल एक बहुत ही पॉपुलर नज़रिया है जो एक मरतबा फिर बाज़ जगहों पर पॉपुलर हो रहा है। तो ये अकीदा क़यामत के अंदर एक सबसीक्वेंट या उसी का एक सप्लीमेंट्री एक पॉइंट बनता है, जिसको अगर सुभानी ने भी डिस्कस किया है, मगर इतना ये काफ़ी लेंथ में डिस्कस किया जो नकन साहब ने मुख्तसरन 3-4 सफ़ों के अंदर इसको काफ़ी एक्सप्लेन कर दिया है। एनी क्वेश्चन अबाउट दिस आवगान के बारे में? सर ये नज़रिया उनको बताया गया, उनको मालूम है, कोई छुपा हुआ थोड़ी है, आप नेट पर चले जाइए आपको सब नहीं, ये एतराज़ सारे मालूम है बेटा, सारी चीज़ें मालूम है, सब चीज़ें मालूम है। सात जन्म सात मरतबा नहीं नहीं सात नहीं, ये तो इनफाइनाइट है, सात जन्म तो मुहावरा है। अच्छा। उनका मुहावरा है गुफ्तगू के अंदर कहना जन्म जन्म सात जन्म और ये तरह सारे चलते हैं, लेकिन ये कि वो मुहावरा है, वरना तो इनफाइनाइट है, चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा, उसका ना पीछे कोई एंड है ना आगे कोई एंड है, ना पीछे कोई स्टार्ट है ना आगे कोई एंड है। जी हाँ, ये तो आप एतराज़ कर रहे हैं ना, ये तो आप कोई जवाब नहीं, जवाब हो नहीं सकता ब्रदर। जो अकली मामलात हैं उसके अंदर, यानी ये तो बड़ा 2+2=4 है ना, क्या करेंगे आप उसके अंदर? मैंने इसीलिए तो आपसे गुजारिश की थी कि एक होता है गैब से मुतालिक करेक्ट इन्फॉर्मेशन जो वही के रूट से आती है, और एक होता है जब आप अपने खाम ख्याली करते हैं, तो उस वक्त एक्सक्यूज़ मी क्या किया जाए। हम जब पहले छोटे बच्चों को पढ़ाया करते थे किसी ज़माने के अंदर, तो बाहर खड़ा कर देते थे उस तरह, तो यहाँ पर अच्छा नहीं लगेगा ना इस तरह से कुछ करना, आप लोग तो बहुत बड़े हो गए माशाल्लाह। चलिए, तो वो गुजारिश ये थी कि वहम वाला जो मामला है तवहम, वो इसी तरीके से आता है। कोई क्वेश्चन है तो फरमाइए इधर, ठीक ब्रेक करें। हाँ जी, बौद्ध धर्म के अंदर वो आवागान, आई डाउट आवागान का नहीं है, उसके अंदर कर्मा का एक उनका नजर है, कर्मा का है, निर्वाण की साइड एग्जैक्ट। यहाँ पर जो है ये तो बहरहाल ये आवागान का नजर है, आर्या समाज वालों का है, ठीक है। थोड़ा ब्रेक करते हैं फिर इंशाल्लाह, आप लोगों में हिम्मत है 1 बजे तक बैठने की? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين والعاقبة للمتقين आवागान के हवाले से एक और इशू आता है, और वो है रजअत का, जो रजअत का अकीदा है उसके ऊपर भी ये फिर हमारे मोहतरम जो बरादरान अहले सुन्नत हैं उनमें से बाज ने एक एतराज़ किया, जो मस्क के साथ कंपैरिजन था ये तो आर्या समाज वालों ने, पंडितों ने वो एतराज़ किया था। ये एतराज़ जो है वो शिया थियोलॉजी के ऊपर है, और वो है रजअत के हवाले से, किसान जो शिया जो रजअत के कायल हैं ये वही चीज़ तो है जिसकी तबलीग ये लोग करते हैं आवागवान वाले, तनासुख सेम चीज़ है। तो अभी आपने देखा कि मस्क में और तनासुख में फ़र्क है, इसी तरीके से रजअत में और तनासुख के अंदर भी फ़र्क है। क्या फ़र्क है जी?
आसान, वेरी गुड। रजत कहते हैं पलटने को, ठीक है जी, फाइन। वेट, कोई और, एनीबडी एल्स? सिर्फ साले तो नहीं पलटेंगे, साले भी और बुरे भी। देख ठीक हो गया, लेकिन इसमें और इसमें फर्क क्या है? इसको पलटा के दुनिया में लाया जा रहा है, पलटा के नहीं है कि वो अपने नफ्स के साथ पलटा जाएगा। कुरान की अगर नहीं होती ऐसी बदल हो उसके जो उसका था। इंपॉर्टेंट ये है, देखिए तनासुब के अंदर सबसे पहली बात तो ये कि ये उमूमी है, सबके लिए यही है, ठीक है जी। दूसरी बात यह कि ये कयामत का इनकार है। रजअत उमूमी नहीं है, खसूसी है, और कयामत का इनकार नहीं, कयामत से पहले है। कयामत तो है, कयामत से पहले है ये, ठीक है जी। रजत के अंदर क्या होगा? रजत के अंदर ये है जनाब कि इसी दुनिया के अंदर कयामत से पहले परवरदिगार आलम बंच ऑफ कुछ अफराद अच्छे और कुछ अफराद बुरे, उन्हें परवरदिगार आलम जिंदगी अता करेगा, उनकी रूहें उनके जिस्म में पलटेंगी, किसी और के जिस्म में नहीं पलटेंगी, उन्हीं का जिस्म, जसद उन्हीं की रूह, जबकि इसके अंदर जसद बदल जाएगा। जसद से मुराद बॉडी, ठीक है जी, जिस्म तब्दील हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एक बुनियादी फ़र्क है, नंबर एक तनासुख और अबगवान उमूमी है, जनरल है उनके कॉन्सेप्ट के हिसाब से, कयामत है ही नहीं, कयामत का इनकार है, और तीसरी चीज़ जसद बदल जाएगा। ये मोटी मोटी तीन बातें, इसके मुकाबले में अगर यहाँ पर आप देखें तो ये खसूसी है, रजत सबके लिए नहीं है। इस दुनिया के अंदर रजत का मतलब पलटना मासूमीन के लिए, मासूमीन के कुछ मखसूस अफराद हैं, असहाब हैं उनके लिए है, जो बुरे हैं वो भी सारे नहीं, उनमें से भी कुछ मखसूस अफराद के जिनको इस दुनिया के अंदर पलटा दिया जाएगा। अब उसके लिए दलाइल अपनी जगह पर, इस वक्त हम रजत डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम रजत और तनासुक के कंपैरिजन को देख रहे हैं कि इन दोनों के दरमियान फ़र्क क्या है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि उन्हीं का जसद उन्हीं की रूह, वहाँ पर जसद तब्दील हो रहा है, ठीक है जी, जो बॉडी है वो तब्दील हो रही है। इसके लिए आमतौर पर जो रजत है उसको समझाने के लिए आम तौर पर जो मिसाल दी जाती है वो कौन सी है कि माजी में हो चुकी है? कौन सा क्या समझाए ना? सुला दिया था ना, मार तो नहीं दिया था हम तो। आसान, कौन कह रहा है ये पहले तो ये बताइए, हाथ भी नहीं। हाँ जी, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का जो वाक़या था वो उसकी बेस्ट एग्जांपल, क्योंकि लफ्ज़ वहाँ पे ये है, मौत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है परवरदिगार आलम ने, अमातहु। इसी तरीके से दूसरी एग्जांपल जो उससे भी ज़्यादा बनती है, जैसे कि वो तो एक सिंगल केस है ना, सूरह बकरा के अंदर इसके अलावा भी आया है गॉड, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दों को जिलाना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दों को ज़िंदा करना, ये उसकी बेहतरीन एग्जांपल। ये जो था वो क्या था भाई, मर तो गए थे वो, उनको वापस ज़िंदा कर दिया, ठीक है जी। ये मुर्दों को ज़िंदा करना खसूसियत के साथ कुछ अफराद को, ठीक है, और इसी दुनिया के अंदर उन्हीं की बॉडी में उनकी रूह को पलटाना, ये रजत की कुछ मिसालें हैं जो पहले गुजर चुकी हैं, तो ऐसा कोई अनयूजुअल भी नहीं है मामला, इन अ सेंस कि जिसकी माजी के अंदर कोई मिसाल न मिलती हो, बल्कि हिस्ट्री के अंदर इसके एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। एनी क्वेश्चन, कोई चीज़ क्लियर ना हुई हो तो पूछिए। ठीक, अब ये बताइए कि हम लोगों ने इसको बरज़क को डिस्कस किया था कि नहीं किया था? नहीं किया था। माद जिस्मानी माद रूहानी डिस्कस हो गया था? ये भी नहीं हुआ था, तो फिर क्या डिस्कस हुआ था? यहाँ तक तो मुझे याद पड़ता है कि ये वाली चीज़ें हमने डिस्कस की थी कि चंद दलाइल कुरान से कि ये ज़िंदगी अबस है अगर कयामत का दिन ना हो, खुदा के अदल का तकाजा है, सैर तकामुल, ये डिस्कशन तो हुआ था, ठीक है जी। फिर कयामत के बारे में कुछ शुबहात थे,
کہ قیامت کیسے ہو سکتی ہے. اس کا جو جواب قرآن نے دیا تھا اس میں ایک ہے قدرت خدا کا حوالہ. یہ ڈسکس ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا؟ یہ بھی ڈسکس نہیں ہوا. شیور؟ تو ہم لوگ خامہ کا جم کر کے آگے چلے گئے تھے پیچھے جانے کے بجائے. اوکے فائن. کچھ چیزیں ہیں کہ جن کو مشرکین نے ایک آبجیکشن یا اعتراض کے طور پر پیش کیا قیامت کے حوالے سے. خود قرآن مجید نے اس کو ڈسکس کیا ہے. اچھا یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو مشرکین مکہ یا کافرین, مشرکین تو جو شرک کرنے والے, کافر جو انکار کرنے والے, ان کے دو کیٹیگریز تو سمجھ میں آتی ہیں موٹی موٹی. کچھ وہ تھے جو خدا ہی کا انکار کرتے تھے, کچھ وہ تھے جو خدا کا انکار نہیں کرتے تھے, خدا کے ساتھ شریک قرار دیتے تھے. وہ کہتے تھے ایک خدا تو ہے مگر اس کے نیچے بھی چھوٹے چھوٹے بہت سارے خدا بھی وہ مانتے تھے. ایک تو یہ ایشو تھا. پھر ایک کیٹیگری ان لوگوں کی تھی کہ جو خدا کو مانتے تھے جو بھی اس کی فالٹس ہوں اس کے ساتھ, یعنی جو ان کی آئیڈیولوجی کی فالٹس ہیں اس کے ساتھ, مگر وہ قیامت کا انکار کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ہم خدا کا انکار نہیں کر رہے ہیں, ہم قیامت کا انکار کر رہے ہیں, اس لیے کہ ہو نہیں سکتا کہ ایک شخص جو اس دنیا میں مر جائے اور مٹی میں مل جائے تو پھر اس کے بعد اس کو واپس زندہ کر دیا جائے, یہ ہونے والی بات نہیں ہے. اس کو قرآن مجید نے بہت ڈسکس کیا ہے اور بہت زیادہ اس کے اوپر بات کی ہے. تو وہاں پر پروردگار عالم نے جو اس کا جواب دیا ہے وہ مختلف انداز سے دیا ہے. کہیں پر پروردگار عالم نے اپنی قدرت کا حوالہ دیا ہے, اپنے علم کا حوالہ دیا ہے. یہاں پر بھی انہوں نے لائن سے جو تین چیزیں بیان کی ہیں وہ یہی ہیں. پہلی چیز ہے قدرت خدا, کہ پروردگار عالم یہ فرماتا ہے کہ اللہ مرجعکم وہو علی کل شیئن قدیر, کہ اللہ ہی کی طرف ہے تم سب کا پلٹنا اور وہ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے. یعنی خدا کی قدرت کو تم محدود نہیں کر سکتے. اب کیس کیا ہے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ ایک وہ چیز ہے جو نہ ہونے والی ہو, جو ہو ہی نہ سکتی ہو, جو نہیں ہو سکتی چیز محال ہے, اس کے اندر قدرت کا حوالہ نہیں آئے گا. قدرت کا حوالہ آئے گا اس جگہ پر کہ جہاں پر ایک ایسی چیز ہو کہ جو بظاہر بہت مشکل لگ رہی ہو مگر پاسبل ہو. میں مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں, کچھ چیزیں ہیں جو محالات میں سے ہیں. شریک باری تعالیٰ, خدا کا کسی کو اپنا شریک بنانا, یہ میں نے پہلے بھی شاید عرض کیا ہوگا عدل کی بحث کے اندر کہ کچھ چیزیں خدا کی شان کے خلاف ہے, خدا کے سٹیٹس کے خلاف ہے کہ خدا کسی کو اپنا شریک قرار دے. پروردگار عالم کی قدرت کے اوپر یہ کہا گیا ہے کہ خدا اگر ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے تو پھر خدا کسی کو اپنا شریک کیوں نہیں بنا سکتا. آپ اور آگے بڑھا دیجئے, خدا اگر ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے تو خدا خودکشی بھی کر سکتا ہوگا. ایگزیکٹلی وہی بات حسن و خوب. لیکن اگر آپ قدرت کو اس کے ساتھ کنفیوز کریں گے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے اس بات کو نہیں سمجھا کہ ہر وہ چیز جو ہو سکتی ہے خدا اس کو کر سکتا ہے, جو چیزیں نہیں ہو سکتی یا خدا کی شان کے خلاف ہیں خدا اس کو نہیں کرے گا. درست ہے؟ اب یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب ایک شخص اگر مر گیا تو اس کو واپس زندہ کرنے میں پرابلم کیا ہے؟ اس کو پرابلم کیا ہے؟ پروردگار عالم اگر یہ کہتا ہے کہ بھائی میں واپس اس کو زندہ کروں گا تو آپ کا اعتراض کس چیز کے اوپر ہے؟ آپ یہ کہتے ہیں یہ ہو نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ پروردگار عالم نے جن دو چیزوں کا حوالہ دیا ہے وہ ہے علم اور قدرت, کہ خدا کے علم میں ہے خدا کی قدرت میں. اچھا یہ دونوں چیزیں کیوں اتنی ریلیونٹ بن جاتی ہیں غور کیجئے گا. اگر آپ کے پاس علم ہے لیکن قدرت نہیں ہے تو آپ اس کام کو نہیں کر پائیں گے. کیا خیال ہے؟ ایک وقت میں ایک بولے تو کافی نہیں ہے؟ اگر علم ہو اور قدرت نہ ہو تو وہ کام نہیں ہو پائے گا. علم ہے قدرت نہیں. دوسری طرف قدرت ہے علم نہیں ہے تو بھی وہ کام نہیں ہو پائے گا. آسان سی اس کی مثال کیا ہے؟ روٹی بنانا. مشکل اس کی مثال کیا ہے؟ بڑی مثال, ایٹم بم بنانا. آپ دونوں میں چیک کریں, آپ کے پاس علم ہے کہ روٹی کیسے بنائی جاتی ہے,
आटा ही नहीं, रोटी कैसे बनेगी? चूल्हा ही नहीं है, चूल्हा है गैस नहीं है। अब अगर रोटी नहीं आ रही है, आप कह रहे हैं कि यार क्या हो क्या रोटी बनाना भूल गई हो, कहा नहीं भूल नहीं गई, गैस के बगैर कैसे बनाओ? मुझे मालूम है कैसे बनाई जाती है, मगर उसको कैसे बनाओ? गैस नहीं है, टूल्स नहीं है, नेसेसरी टूल्स जो है वही आपने प्रोवाइड नहीं किए, तो हाउ इज गोइंग टू बी डन, काम कैसे होगा, समझ रहे? लेकिन अगर दोनों चीज़ें मौजूद हैं, इल्म भी है और साथ साथ टूल्स भी हैं, कुदरत भी है, तो फिर उसको बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा, टूल्स भी हैं, कुदरत भी है, सारी चीज़ें, कुदरत से मेरी मुराद ये है कि ताकत आपके पास है, हाथ मफलूज नहीं है, स्टोव भी आपके पास मौजूद है, आटा भी मौजूद है, पानी भी मौजूद है, बेलन भी मौजूद है, और वो भी सब कुछ मौजूद है, आता ही नहीं। तो अगर आप मिसाल मुझसे अगर कहेंगे कि रोटी बना दे, तो इंसाफ की बात, मैं कुछ ऐसा हशर कर दूंगा उसका, जो सारी चीज़ें मौजूद हैं वहाँ पर, उसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो वहाँ पर अगर आप देखें, टूल्स वगैरह सब मौजूद हैं, ताकत भी है, इल्म नहीं है, मुझे नहीं पता कैसे किया जाता है उसको, ठीक है जी। यही मामला इसके अंदर आप ले लें, डॉक्टर अब्दुल कादिर खान है, लेबॉरेटरी नहीं है, मसलन उसके पास इल्म तो है कि एटम बम कैसे बनाया जाता है, मगर आप उसको लेबॉरेटरी तो दें, उसको आप वो जो चीज़ें चाहिए वो तो दें, उसके जिस चीज़ को उसको इस्तेमाल करना है वो चीज़ें तो उसके पास हो, तब तो वो जानता है कि इसको कैसे यूज़ करके एटम बम बना देना है। लेकिन ये कि वो चीज़ें ही अगर ना हो, तो हाउ इज़ ही गोइंग टू डू दैट, कैसे करेगा? या उल्टा मामला हो, चीज़ें सब मौजूद हैं लेकिन उसके पास इल्म नहीं है, आप और मैं अगर चले जाएँ उस लेबॉरेटरी के अंदर, तो हम क्या करेंगे? खुदकुशी हो जाएगा कुछ मामला, सही? तो वो नहीं हो पाएगा। ये इश्यूज़ हैं। परवरदिगार आलम ने अपने इल्म और कुदरत का हवाला दिया है बार बार। अब यहाँ पर अगर आप देखें, कुदरत का हवाला दिया है परवरदिगार आलम ने कि भाई ये जो है इलल्लाह मर्जिउकुम, अल्लाह ही की तरफ है तुम सबका पलटना, वह हुआ अला कुल्ल शैइन क़दीर, वो हर चीज़ के ऊपर कादिर है। बिल्कुल सही है, कुदरत का हवाला, ये खुदा के पास कुदरत है। अब उसके बाद जो अगली चीज़ जो आती है वो भी यही है कि परवरदिगार आलम ने अपनी कुदरत के हवाले के बाद एक एग्ज़ाम्पल भी दिए कि ये कहा है परवरदिगार आलम ने कि जनाब अली, जो ये पहले कर चुका है वो बाद में भी कर सकता है। यानी ऐसा होता ना कि तुम्हारे सामने इसका मुजाहरा ना हुआ होता और तुम डाउट में आ जाते, वो तो रोज़ बच्चे पैदा कर रहा है इस दुनिया के अंदर, जो मुसलसल इंसान आ रहे हैं, तो खुदा ने मुताल उसको अपनी कुदरत के शाहकार के तौर पर पेश करता है। वो कहता है कि मैं थक गया हूँ, क्या हो गया, यानी मेरे बारे में तुमने क्या सोचा है? थक गया मतलब क्या हुआ? कुदरत ख़त्म हो गई, नोट कीजिएगा। यानी वो लिंक कर जाता है उसके साथ कि आप अगर यही खुदा थक गया होगा माज़ल्ला, वो खुदा थक गया यानी कुदरत ख़त्म हो गई, माज़ल्ला खुदा बूढ़ा हो गया, क्या है, हुआ क्या है कि जिसकी वजह से खुदा ही नहीं कर सकता? जो पहले कर चुका है वो बाद में भी कर सकता है, परवरदिगार आलम के लिए कोई मसला नहीं है। वसयकूलूना मन युईदूना, सूरह बनी इसराइल के अंदर है कि ये लोग कहते हैं कि कौन हमको पलटाएगा। कुल, ए हबीब इनसे कहिए, अल्लज़ी फ़तरकुम अव्वल मर्रा, कि जिसने उस वक्त पलटाया था, जो पहले जो तुम्हें पैदा करने वाला है वही तुम्हें वापस पलटाएगा। फिर उसके बाद एक तीसरी तशबीह भी दी है परवरदिगार आलम ने, और वो ये है कि जिस तरह से मौसम बहार में ज़मीन ज़िंदा होती है, तुम देखते हो कि ख़िज़ां आ जाती है, पसमुर्दगी छा जाती है, पत्ते गिर जाते हैं, सब कुछ होता है, और उसके बाद फिर क्या होता है, अचानक बाहर का मौसम आता है और वापस फूल नज़र आते हैं। क्या वो जो मुर्दा ज़मीनों को वापस ज़िंदा करने वाला है, वो ज़मीन ही से ज़िंदा कर रहा है ना, यानी इस मिसाल के ऊपर गौर कीजिएगा कि वो ज़मीन ही से ज़िंदा कर रहा है, तुम कहाँ जा रहे हो? ज़मीन के अंदर। जिस तरह से खुदा ज़मीन से उस हरियाली को, फूलों को वापस ज़िंदगी देता है, उसी तरह से खुदा ज़मीन में चले जाने के बाद तुम्हें वापस ज़िंदगी अता करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ चीज़ें होती हैं कि जो बड़ी बेनिफिशियल होती हैं। ऑनेस्टली स्पीकिंग, आम तौर पर ये एतराज़ात जब हम लोग पढ़ते हैं ना, तो हमको लगता है कि बचकाना एतराज़ात है, वाकई है भी बचकाना एतराज़ात, मगर हमारा ये फील करना, इसके अंदर इस एनवायरनमेंट का बड़ा एक दखल है, बहुत दखल है। इसलिए कि माशाल्लाह आप इस चीज़ के ऊपर कन्वेंस हैं, तो आपको लगता है कि यार ये एतराज़ क्या है, ये कोई एतराज़ है? खुदा की इल्म के ऊपर वो डाउट कर रहा है, खुदा की कुदरत पर वो डाउट कर रहा है,
इस पर यकीन जानिए, मैं आपसे कहूँगा खुदा का शुक्र अदा करें कि आप उस फेस से निकले हैं कि जिसके बाद आप लोगों के लिए ये चीज़ें क्लियर हैं। वेस्ट में आप जाइए, इश्यूज अभी भी एग्जिस्ट करते हैं, यही वाले अभी भी ये एतराज़ात किए जाते हैं, खुद खुदा के वजूद के बारे में, कयामत के बारे में। एक दफ़ा गए गए मिट्टी में, मिल गए, अब उसके बाद क्या यार वापस ज़िंदा किया जाएगा। बाबर बायशकोश के आलम दोबारा नहीं, जो याशी करने करो, कोई दूसरी दुनिया और कोई दूसरी ज़िंदगी नहीं। परवरदिगार आलम ने यहाँ पर इरशाद फरमाया कि वतरल अर्दा हामिदा, तुम ज़मीन को मुर्दा देखते हो। फ़ैज़ा अनज़लना अलैहल माअ इहतज़्ज़त व रबत, और जब हम पानी बरसाते हैं तो वो लहलहाने लगती है और उभरने लगती है। व अम्बतत मिन कुल ज़ौजिम बहीज, और हर तरह की खूबसूरत चीज़ उगाने लगती है। ये तीन चीज़ें, कुदरत, मुर्दा ज़मीन, उससे ज़िंदगी का आना, और फिर उसके बाद परवरदिगार आलम का ये कहना कि जो पहले कर चुका है, तुम अपने वजूद के बारे में गौर करो, तुम पहले नहीं थे, उसने तुमको पैदा किया। फिर उसके बाद अगला एक एतराज़ ये किया जाता है, वही घुमा फिरा के, और वो एतराज़ ये किया जाता है कि जनाब जो गल सड़ कर मिट्टी में मिल जाते हैं तो कैसे उनको दोबारा बना दिया जाएगा। तफ़सीर नमूना में मुझे याद पड़ता है आयतुल्लाह नासिर मकारिम शिराज़ी ने एक जगह पर एक बहुत प्यारी मिसाल दी थी। उन्होंने कहा था कि सोचिए, अगर आप लोहे के बारीक बारीक पीसेस, बहुत उसका चूरा कर, लोहे के टुकड़ों को आप बिल्कुल क्रश कर दें, ठीक है, और आप ज़मीन के अंदर उसको फैला दें, ठीक है, और आप एक बहुत पावरफुल मैग्नेट लें, बहुत पावरफुल मैग्नेट, और उसको वहाँ पे ला के रखें, क्या होगा? वो सारे जो टुकड़े इधर उधर बिखरे पड़े थे वो सब के सब सिमट कर कशिश से करीब आ जाएंगे और उससे चिपक जाएंगे। तो हम अपनी आँखों से देखते हैं कि परवरदिगार आलम ने मखलूकात ही के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें पैदा की हैं कि जिनके अंदर इतनी ताकत है कि वो खींच कर बिखरी हुई चीज़ों को, स्कैटर्ड को, वापस से यूनाइट कर देती हैं, असेंबल कर देती हैं, गैदर कर देती हैं, दुरुस्त है। तो खुद खुदा परवरदिगार आलम, अगर एक इंसान मिट्टी के अंदर मिल गया है तो क्या उसके बाद खुदा इस बात पर कादर नहीं है कि उसको वापस से एक जगह पर जमा कर दे? वो कहते मिट्टी में मिल गया, ख़त्म हो गया, ख़त्म हो गया, क्या मतलब ख़त्म हो गया? पलटाने में, पलटाना कहते ही इसको है, वरना तो मात का मतलब क्या था? मात का मतलब ही था पलटाना। तो वो जहाँ पर भी वो पलटाएगा, परवरदिगार आलम ने अपने इल्म और कुदरत का हवाला दिया है। मई योहिल इजामा व हिया रमीम, ये इशू इतना बड़ा बना कि उसकी वजह से एक ग्रो ने ये कहा कि जनाब मादे जिस्मानी नहीं है, माद जिस्मानी नहीं है, माद सिर्फ रूहानी है। ये ग्रो ने कहा, शियों का, क़ुरान का, मुसलमानों का, अहले बैत का, पैगंबर अकरम का हमेशा से ये नज़रिया था कि माद जिस्मानी भी है, माद रूहानी भी है, दोनों चीज़ें। इंसाफन अगर आप देखें तो सही मानों में तो माद जो है वो जिस्मानी है, रूह तो है इसके अंदर, रूह को तो मौत नहीं आई है, रूह तो अलग हुई है, जो पलटी है वो रूह ही तो पलटी है, जो जिस्म के अंदर पलटाई जा रही है, जो जिस्म जो था वो इधर उधर हो गया था, यानी सामने नहीं था, कनेक्टेड नहीं था, उसको वापस पलटाया गया और उसके अंदर उसको डाला गया। इससे घबरा कर फिर एक दफ़ा अल्लामा सैयद अली नक़वी साहब याद आते हैं, वो बहुत प्यारा जुमला कहते थे कि हुआ ये बिल्कुल मुसलमान, अच्छा केस क्या हो गया कि बाज़ औक़ात खुद मुसलमानों में से बाज़ फ़लासफ़ा ने फ़िलासफ़र्स, उन्होंने घबरा कर ये एतराज़ कर दिया। उन्होंने कहा कि जनाब अली केस ये है कि ये समझाने के लिए बातें थी, लेकिन एक्चुअल तो यही है कि माद जो है वो रूहानी है, जिस्मानी नहीं है, जिसकी वजह से ये बहसें बहुत तुलानी हो गई। आप जब किताबें देखेंगे ना, बड़ी किताबें देखेंगे तफसीर की और तफसीर मौजूई की और जो फ़लसफ़े की जो किताबें, इल्म कलाम की जो किताबें, उसमें जब आप क़यामत की बहस देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितना बड़ा एक मसला बना, बहुत बड़ा। तो उसके अंदर फिर मुसलमान फ़िलासफ़र्स ने एक बात ये कही कि नहीं साहब ये ठीक है, लेकिन माद जिस्मानी नहीं हो सकता, माद रूहानी है। कुरान की जो ताबीर है उसके ऊपर आप गौर कीजिएगा,
سورہ یاسین تو آپ سب کے حافظے کے اندر ہیں، اس کے اندر آخر میں یہ آیتیں آپ کو ملے گی کہ میں یوہی ضرب لنا مثلا ونسی خلقہ، کہ یہ ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا ہے اور اپنی خلقت بھول گیا۔ کون کہہ رہا ہے؟ خدا، خدا خدا انسان کے بارے میں کہہ رہا ہے، ضرب لنا مثلا ونسی خلقہ، ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا ہے اور اپنی خلقت بھول گیا۔ کیا کہتا ہے؟ میں یوہی العظام وہیا رمیم، کون ہے جو ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا؟ کن کو؟ کن کو زندہ کرے گا؟ ہڈیوں کو۔ ہڈیاں روح ہوتی ہیں، جسم ہوتا ہے، نوٹ کر رہے ہیں؟ میں یوہی العظام، عظام کہتے ہیں ہڈی کو، میں یوہی العظام وہیا رمیم، کون ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا جبکہ یہ رمیم ہو چکے؟ ربیب کہتے ہیں کرشڈ، پاؤڈر، چورا چورا، کون ان کو زندہ کرے گا جبکہ یہ بالکل چورا چورا ہو چکی ہیں؟ بات ہو رہی ہے ہڈیوں کی، ہڈیوں کے چورے کی۔ پروردگار عالم کیا کہتا ہے؟ اچھا کیس اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا ہے؟ ایک مشرک سردار ہے، وہ گیا اور اس نے زمین میں پرانا قبرستان وغیرہ اس میں سے جا کر اس نے ایک پرانی ہڈی نکالی اور وہ لے کر آیا پیغمبر اکرم کے سامنے، اور اس نے یوں کر کے اڑایا اس کو، اور پھر اس نے کہا کہ اے محمد، تم ان ہڈیوں کے بارے میں کہتے ہو کہ خدا ان کو زندہ کرے گا؟ تو پھر وہ علامہ نقل صاحب بولا کرتے تھے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ پیغمبر اکرم کو تو کہنا چاہیے تھا مسکرا کر کے، تم میری بات ہی نہیں سمجھے، میں ان ہڈیوں کی تھوڑی بات کر رہا ہوں، یہ جو تم ہڈیوں کے بارے میں پوچھ رہے ہو تو مائی ڈیئر تم تو میری بات ہی نہیں سمجھے، میں ہڈیوں کی تو بات ہی نہیں کر رہا تھا، میں تو روح کی بات کر رہا تھا۔ مگر کیا پیغمبر اکرم نے یہ جواب دیا؟ نہیں، پیغمبر اکرم تو اس کو ایڈریس کر رہے ہیں اور قرآن اس کو ایڈریس کر رہا ہے، قرآن کوٹ کر رہا ہے کہ یہ کہتا ہے مَن یُحْیِی الْعِظَامَ وَهِیَ رَمِیمٌ، کہ کون ہے جو ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا جبکہ یہ چورا چورا ہو چکی ہوں گی؟ قل، ان سے کہہ دیجئے، یُحْیِی الَّذِی، اس کو وہی زندہ کرے گا، انشأہا اول مرہ، جس نے اس وقت پیدا کیا تھا جب یہ چورا بھی نہیں تھا، جب تھا ہی نہیں۔ وہ جو عدم سے وجود دے سکتا ہے، وہ مرنے کے بعد زندہ کیوں نہیں کر سکتا؟ یہ اب اس کے بعد ہوا، بکل خلق علیم، وہ ہر طرح سے پیدا کرنے کا علم رکھتا ہے۔ یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایک علم ہے، ایک قدرت ہے، تو یہ بہت بیسک ایک ایشو تھا جو اگر آپ باد نظر میں دیکھیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے اس کے اندر، کیا مسئلہ ہے؟ بن گیا بہت بڑا پرابلم، مشرقین کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اس سے زیادہ لطف کی بات یہ ہے کہ فلاسفرز کو سمجھ میں نہیں آیا بعد میں لیٹر فیس کے اندر، اس سے زیادہ انٹرسٹنگ یہ ہے کہ مسلمان فلاسفرز کو بھی سمجھ میں نہیں آیا، اور اس پورے زمانے کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو قرآن مجید بہت کلیئر نظر آئے گا اس مسئلے کے اوپر، پیغمبر اکرم کے فرامین بڑے کلیئر ہیں، معصومین اہل بیت وہ ہمیشہ اسی چیز کو ایڈوکیٹ کرتے رہے، یہی بات ہے، بالکل یہی بات ہے، جسم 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 جسم، معاد فقط معاد روحانی نہیں ہے، معاد جسمانی بھی ہے اس کے اندر۔ اینی کوشچن معاد جسمانی کے حوالے سے؟ علم اور قدرت، جی یہ رجعت کی آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ تو رجعت الگ ہے نا بیٹا، ابھی تو ہم، میں تو صرف رجعت کو ڈسکس اس لیے کیا تھا کہ وہ آوگان کے ساتھ تھوڑا اس کا تعلق بن رہا تھا۔ جی جناب، اس کی مرضی ہے بھائی، بھائی میں پھر آپ سے عرض کر رہا ہوں، کیس کیا ہے؟ دیکھیں کیس یہ ہے کہ پروردگار عالم کا ڈیزائن یہ ہے، یہ تو ڈیزائن کی بات ہو رہی ہے نا، کہ ڈیزائن کیا ہے اس وقت؟ بھائی آپ جب اس کمرے کے اندر آئے تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ بورڈ یہاں نہیں وہاں ہونا چاہیے، یہ آپ کی ایک رائے ہو سکتی ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تین پنکھے نہیں یہاں پر، میں سمجھتا ہوں 10 پنکھے ہونے چاہیے، وہ آپ کہہ سکتے ہیں، مگر 10 پنکھوں کی آپ بات کر سکتے ہیں، 100 پنکھوں کی یہ بات کر سکتی ہیں، صحیح؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جناب یہاں پر یہ والا جو لکڑی کا جو روسٹر میں نہیں ہونا چاہیے، لوہے کا ہونا چاہیے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں، یہ بات آپ کی درست، آپ کہنا چاہیں کہہ سکتے ہیں۔ تیسرا کوئی کہہ سکتا ہے اسٹیل کا ہونا چاہیے، بالکل صحیح بات ہے، کوئی کہے کہ صاحب یہ والا ڈسٹر نہیں ہونا چاہیے، یہ اس ڈسٹر کا جو کلر بلو ہے بلو نہیں ہونا چاہیے، گرین ہونا چاہیے، بھائی بالکل ہو سکتا ہے، مگر ہے کیا؟ اس وقت تو ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ ہے کیا۔ اب وہ چیز جو ہے
उसके ऊपर ये एतराज़ हुआ, उसका खुदा ने ये जवाब दिया। आप मेरी बात समझ रहे हैं? एक ये है कि क्या है, उसके जवाब में आप कहते हैं कि ये नहीं हो सकता, ये ऑब्जेक्शन है। और एक ये है कि व्हाट ऑट टू बी आपकी नज़र में, कि ऐसा नहीं, ऐसा होना चाहिए था, नहीं है भाई ऐसा, डिज़ाइन ये है। अच्छा, आप ये कहते हैं कि अल्लाह नया जिस्म दे देता, दे सकता था, बिल्कुल दे सकता था, परवरदिगार आलम ने यूं किया, आपको एतराज़ किया, यानी इसमें ऑब्जेक्शन किया है, आप मेरी बात समझ रहे हैं? वो भी हो सकता था, नहीं किया, ये किया। परफेक्शन तो होगा, अगर आप देखें मिसाल के तौर पे, उसके अंदर ये है कि बुढ़ा नहीं होगा कोई भी, जो नक्स है वो तो यही है ना, कि एक इंसान जो जिस्म के एतबार से एक बुढ़ापे का शिकार हो, तो मरा वो बूढ़ा है, मगर अब जो जिस्म उसका होगा उसके अंदर वो नकायस नहीं होंगे, अगर वो जन्नत में जा रहा है, जन्नत में जाते ही उसके नकायस को बरतरफ कर दिया जाएगा और वो बिल्कुल जवान होकर जा रहा होगा। इसी तरीके से मसलन एक है भूख का एहसास, जन्नत में नहीं होगा, वो जिस्म ही के आवारे से, प्यास का एहसास, वो जन्नत में नहीं होगा, इंसान खाएगा पिएगा मज़े करने के लिए, मगर उसका कोई ताल्लुक उसकी एहतियाज के साथ नहीं होगा, वो मज़ा है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये वो नकायस बरतरफ हो जाएंगे वो जन्नत का एक मिजाज है, जन्नत का एक तकाजा है। एक बहुत बड़ा सबब जो हमें समझ में आता है वो ये है कि ये खुद एक इम्तिहान है परवरदिगार की तरफ से, कि खुदा की इस कुदरत के ऊपर यकीन रखो ना, क्या मसला है? परवरदिगार आलम की इस कुदरत के ऊपर यकीन रखो कि खुदा ये कर सकता है, तुम्हें क्यों ये डाउट हो रहा है, तुम्हें क्यों ये शक हो रहा है कि खुदा ये नहीं कर सकता, जबकि खुदा ये चाहता है कि तुम समझो कि खुदा ये कर सकता है। ठीक है जी, सर उसमें फितरत में भी तब्दीली आएगी। क्या तब्दीली आएगी? मतलब जैसे यहाँ भूख लग रही है, हाँ वो फितरी एहतियाज है ना, वो फितरी एहतियाज है। ठीक है जी, जब तक है, है वहाँ पर नहीं होगी, इस एतबार से आप कह सकते हैं कि कुछ तब्दीली आई, बिल्कुल सही बात है। या इसी तरीके से आप ये कहें कि दुनिया के अंदर रहते हुए फिस्को फजूर एक इंसान के अंदर फितरतन रखा गया है, उसको कंट्रोल करना उससे मांगा गया है, वहाँ पर फिस्को फजूर की तरफ बिल्कुल माइल नहीं होगा, होगा ही नहीं, ना वहाँ पर इम्कान है और ना ही वहाँ पर उसका दिल ये चाहेगा, नहीं चाहेगा, गुनाह वहाँ पर इम्कान भी नहीं है और ना ही गुनाह के लिए उसका दिल चाहेगा। ये सारे मामला दुनिया के हैं। तो अभी अगर इस एतबार से आप कह रहे हैं तो आपके पास दुरुस्त है कि इतनी तब्दीली तो आ रही है। ठीक है जी, बहुत दो अलग अलग चीज़ें बेटा, एक है एहतियाज, एक है चाहना, इन दो चीज़ों में बहुत फ़र्क है। मिसाल के तौर पर मैं ये कहूँ, बल्कि इवन इकोनॉमिक्स के अंदर अगर आप देखें तो कुछ चीज़ें होती हैं जिनको वो नेसेसिटीज़ के तौर पर डिस्कस करते हैं, कुछ लग्जरीज़ के अंदर आती है ना, तो हर चीज़ नेसेसिटी तो नहीं है, बहुत सारी चीज़ें जो लग्जरी। आप अगर मिसाल के तौर पर जाना चाहें, किसी जगह पर सफ़र करना चाहें, पैदल भी जा सकते हैं, स्कूटर पर भी जा सकते हैं, गाड़ी में भी जा सकते हैं, और ट्रक पे भी जा सकते हैं, बस में भी जा सकते हैं, प्लेन में भी जा सकते हैं। प्लेन के अंदर जाना चाहें तो इकोनॉमिक क्लास के अंदर भी जा सकते हैं, बिजनेस क्लास में भी जा सकते हैं, फर्स्ट क्लास में भी जा सकते हैं। इनमें से कौन सी चीज़ है जो आपकी ज़रूरत है? समझ रहे? कुछ चीज़ें जो आपके लिए लग्जरी, वो आपकी ज़रूरत नहीं है। आपका घर है, एक झोंपड़ी के अंदर भी आप रह सकते हैं, ज़रूरत तो उससे भी पूरी हो जाती है, लेकिन ये एक है कि आप लग्जरी थोड़ी सी चाहते हैं, कोई हरज भी नहीं है, जायज़ हदूद के अंदर अगर हो तो, एक अच्छा मकान है उसके अंदर मसलन एयर कंडीशन लगा हुआ है मसलन, ठीक है आपका बेड है, आदमी तो इंसान बिस्तर पे भी सो, ज़मीन पे भी सो सकता है, लेकिन नहीं, थोड़ा सा मामला उससे आगे है। खाने को अगर आप रोज़ाना सब्ज़ी खा लें तो आपकी ज़रूरत तो पूरी हो जाएगी। एक ये कि मेरा दिल चाहता है कि मैं मटन कढ़ाई खाऊं मसलन, गेटिंग द पॉइंट, अब मटन कढ़ाई आपकी ज़रूरत तो नहीं है, आप कच्चा गोश्त भी खाएंगे तो आपकी ज़रूरत तो पूरी हो जाएगी, पका के खा रहे हैं सब, अब समझ रहे हैं ना बात को? ठीक, तो जनाब ये तीन चीज़ें थी और उसके बाद ये एतराज़ कि ये ज़मीन के अंदर मट्टी के अंदर मिल गए तो फिर कैसे होगा। परवरदिगार आलम ने एक मरतबा फिर उसके अंदर अपने इल्म और कुदरत ही का हवाला दिया। चले, मादे जिस्मानी मादे रूहानी हो गया। अब आइए बरज़क के ऊपर, जो खुद बरज़क से पहले खुद वहाँ पर जो लज्जतें हैं उनकी भी दोनों किस्में हैं। कुछ लज्जतें वो हैं कि जिनका ताल्लुक जिस्म के साथ,
कुछ लज्जतें वो हैं कि जिनका ताल्लुक रूह के साथ है। मसलन एक इंसान है रूहानियत को एक्सपीरियंस करता है, वो यहाँ पर भी करता है लेकिन वहाँ पर तो उसकी मेराज होगी। मसलन परवरदिगार आलम फरमाता है कि रिजवान मिन अल्लाह अकबर, कि जो नेमतें इंसान को मिलेंगी वहाँ पर जन्नत है और दूसरी चीज़ें वो यकीनन मिलेंगी, मगर रिजवान मिन अल्लाह अकबर जो अल्लाह की तरफ से रज़ायत उसको हासिल होगी कि अल्लाह उससे राज़ी है, ये इन सबसे बढ़कर है। सही बात है, उससे इनकार नहीं है कि रूहानी जो लज्जत है वो जिस्मानी लज्जत से बलतर होती है अगर इंसान उसको एक्सपीरियंस करे, अगर इंसान उसको महसूस करे। जो ट्रैंक्विलिटी है इत्मीनान नफ्स वो भी इस दुनिया के अंदर एक इंसान को अगर हासिल हो जाए तो रूह के साथ उसका ताल्लुक है। या यह तो नफ्सुल मुतमईना, ठीक है, जो इत्मीनान नफ्स उसको हासिल हो जाए तो ये इत्मीनान इन तमाम तर चीज़ों का ताल्लुक रूह के साथ है। वो जिस तरह दुनिया के अंदर है आखिरत में भी, आखिरत में भी जिस्म के लिए भी नेमात हैं और आखिरत में रूह के लिए भी नेमात हैं, मसलन रिजायत परवरदिगार, परवरदिगार आलम की कुदरत। इसी तरीके से जो जहन्नम के अंदर अफराद हैं उनको अगर मिसाल के तौर पर आग ये उनके जिस्म को अजियत दे रही है मगर एक हसरत है, अफसोस, काश के हम ये कर, ये सब चीज़ें रूहानी हैं, ये चीज़ें जो हैं वो रूहानी कि हमने अपना वक्त ज़ाया कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, ये सारी चीज़ें रूहानी हैं। रूहानी अजियत वो अफराद जो मादे जिस्मानी के कायल नहीं हैं वो अजियतों को भी फिर सिर्फ मादे रूहानी की हद तक ही रखते हैं, नेमतों को भी सिर्फ वो मादे रूहानी की हद तक ही रखते हैं। वो कहते हैं कि ये सारी बातें जो है वो सिखाने के लिए थी वरना इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है ना। माज़ अल्लाह, ये खुदा की तरफ बहुत बड़ी तोहमत है, ये सारी बातें जो कुरान के अंदर आई हैं ये सिर्फ दिखाने के लिए थी, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, बहुत बड़ी जसारत है। कुरान मजीद बड़ा क्लियर है इसके अंदर, जो उसने नेमतें गिनवाई हैं वो जिस्मानी भी हैं रूहानी भी हैं। इसी तरीके से जो जहन्नम वालों के लिए वो भी जिस्मानी अजियतें और रूहानी भी हैं। अब उसके बाद आइए थोड़ा सा एक दरमियान का एक पैसेज है, पैच है, और वो है बरज़ख। साहब ये तो हो गया दुनिया और ये हो गई आखिरत, ये है दरमियान का पीरियड बरज़ख, ठीक है जी। कुरान ने यही लफ्ज़ दिया इसके लिए, वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौम युबअसून, कि इसके आगे फिर पीछे इनके लिए बरज़ख है, कब तक, इला यौम युबअसून, उस दिन तक जब ये वापस उठाए जाएंगे। तो हमारे पास दरमियान में एक आ गया कि भाई ये बरज़ख का एक पीरियड तो है, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये भी एक इशू बन गया कि बहुत से अफराद ने बरज़ख का इनकार किया, उन्होंने कहा कि नहीं जनाब दरमियान में कुछ नहीं होता है, जो होगा वो क़यामत के दिन होगा, एक आदमी गया वो गया, इंतकाल हो गया, क़यामत का इनकार नहीं किया उन्होंने। उन्होंने कहा क़यामत है ठीक है मगर जो बरज़ख है वो कुछ भी नहीं है, बस एक आदमी है वो इस दुनिया से गया, अब उठेगा वो क़यामत के दिन। तो बरज़ख अगर है तो इस चीज़ का नाम है, दरमियान में और कुछ भी नहीं है। अब जैसे देखिए इन्होंने अच्छा बयान किया है सुबहानी साहब ने, वो फरमाते हैं कि मौत ज़िंदगी का ख़ात्मा नहीं है बल्कि एक आलम से दूसरे आलम में मुंतकिल होना है। सही बात है, एक ऐसे आलम में जो अबदी है यानि फिर इनफाइनाइट, अबदी का मतलब इनफाइनाइट, और वही क़यामत और लाफानी आलम है। साथ ही इस दुनिया और क़यामत के दरमियान एक और आलम भी है मिडवे दरमियान में, जिसे बरज़ख कहते हैं, और इंसान मौत के बाद कुछ मुद्दत इस आलम में गुजारता है। बरज़ख की ज़िंदगी की हकीकत से हम पूरी तरह आगाह नहीं हैं, पूरी तरह तो हम क़यामत से भी आगाह नहीं है, सीधी सी बात ये, पूरी तरह से तो हम जन्नत से भी आगाह नहीं है और पूरी तरह से तो हम जहन्नम से भी आगाह। हमारी मालूमात इसमें इसलिए कि हमारे ऑब्जर्वेशनल रेंज में तो है नहीं, तो हमारा पूरा फोकस क्या है, डिपेंड हम किस पे कर रहे हैं, जो मासूम ने बयान किया उसके ऊपर, उसके अलावा हमारा कोई सोर्स ना है ना हो सकता है, इसलिए कि मामला गैब का है। बरज़ख की ज़िंदगी की हकीकत से हम पूरी तरह आगाह नहीं हैं और कुरान और अहादीस में इसके बारे में बयानशुदा मालूमात तक ही जानकारी रखते हैं। ये जानकारी का लफ्ज़ बता रहा है, क्या बता रहा है कि तर्जुमा जिन्होंने किया है उनका ताल्लुक कहाँ से, हिंदुस्तान से।
اس سلسلے میں قرآن مجید کے چند اشارات و رہنمائیاں ذیل میں بیان کی جاتی ہیں۔ الف، یہ پہلی چیز ہے۔ جب ایک مشرک موت سے دوچار ہوتا ہے تو کہتا ہے، خداوندہ مجھے واپس بھیج تاکہ جو فرائض مجھ سے چھوٹ گئے ہیں انہیں انجام دوں۔ خداوند متعال کی طرف سے خطاب آتا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، تمہارا کہنا لقلقائے زبان کے سوا کچھ نہیں ہے۔ یعنی یہ بھی تم بول رہے ہو، تم کو پلٹا دیا جائے گا تو تم نے کچھ کرنا ورنا نہیں ہے۔ وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، پھر اس کے بعد یہی آیت جس کو بھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے ڈسکس کیا، یہ سورہ مومنون کی آیت ہے، اور اس کے پیچھے ایک برزخ ہے جو قیامت کے دن تک قائم رہنے والا ہے۔ مذکور آیت اس امر کی دلیل ہے کہ انسان حقیقت میں مرنے کے بعد بھی وجود رکھتا ہے، لیکن دنیا میں واپس آنے کے سلسلے میں اسے رکاوٹ کا سامنا ہوتا ہے۔ یہ جو پہلی چیز انہوں نے اسٹیبلش کی ہے اس کے اندر صرف اتنا کہ برزخ ہے، کیا ہے کچھ نہیں پتا، اتنا یہاں پر اسٹیبلش کیا کہ قرآن نے ایک درمیان کے پیریڈ کے لیے ایک لفظ دیا ہے، برزخ۔ ٹھیک ہے، ڈیٹیلز ہمارے پاس نہیں، جو کم معلومات ہیں، مگر وہ کیا ہے وہ آگے آتی ہے۔ یہ تو پہلی بات ہوئی۔ اب اس کے بعد جو دوسری چیز انہوں نے یہاں پر بیان کی ہے نا، اس سے ہمیں شدید اختلاف ہے ایک طالب علم کی حیثیت سے۔ سنیے، شہیدوں کے بارے میں فرماتا ہے کون؟ پروردگار۔ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، وہ جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے ہیں انہیں مردہ مت کہو، بل احیاءٌ، بلکہ وہ زندہ ہیں، ولیکن لا تشعرون، مگر تمہیں شعور نہیں ہے۔ ایک دوسری آیت میں شہیدوں کی زندگی کے آثار بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے، فرحین بما آتاہم اللہ من فضل، سورہ آل عمران کی آیت ہے، کہ وہ خدا کی طرف سے ملنے والے فضل و کرم سے خوش ہیں۔ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ، اور جو ابھی تک ان سے ملحق نہیں ہو سکے ہیں ان کے بارے میں یہ خوشخبری رکھتے ہیں، من خلفہم اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ نہ ان کو کوئی خوف ہوگا نہ ان کو کوئی غم ہوگا۔ یعنی جو آگے ہیں وہ تو شہید ہو گئے، جو اس دنیا کے اندر ہے ان کے لیے بھی خوشخبری ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ یہاں پر انہوں نے کیا کیا، انہوں نے شہداء کی زندگی کو برزخ کی زندگی سے تعبیر کیا۔ ٹھیک ہے جی، اوکے، اب آئیے ذرا رکیے گا اس کے اوپر، یعنی تھوڑی دیر کے بعد واپس آتے ہیں۔ جیم، تیسرا پوائنٹ جو انہوں نے یہاں پر بیان کیا، کہ گنہ گاروں خصوصاً آل فرعون کے بارے میں فرماتا ہے کہ وہ قیامت برپا ہونے سے پہلے ہر صبح و شام آگ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، اور قیامت کے دن شدید عذاب سے دوچار ہو جائیں گے، جیسا کہ فرماتا ہے، النار یعرضون علیہ۔ یہ بہت امپورٹنٹ آیت ہے، برزخ کی زندگی کو اسٹیبلش کرنے کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ آگ جس کے سامنے یہ ہر صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں، وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جب قیامت کا دن آئے گا، اَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ، تو یہ کہا جائے گا کہ فرعون والوں کو بدترین عذاب کی منزل میں داخل کر دو۔ یہ سورہ غافر یا سورہ مومن اس کا دوسرا نام ہے، اس کی آیت نمبر 46 ہے۔ یہ بہت اہم آیت ہے اس اعتبار سے کہ یہ برزخ میں عذاب کو اسٹیبلش کرنے والی بڑی محکم آیت ہے، کیونکہ کلیئر کٹ کہا جا رہا ہے کہ ابھی کیا ہو رہا ہے، آگ ان کے اوپر عارض ہو رہی ہے صبح شام، اور جب قیامت کا دن آئے گا تو یہ کہا جائے گا کہ فرعون والوں کو شدید تر عذاب میں، شدید تر آگ کے اندر داخل کر دیا جائے۔ ابھی جو عذاب تھا وہ کیا تھا، کم شدت والا تھا، اب شدید تر میں داخل کر دو۔ تو اب تک جو تھا عذاب وہ کس پیریڈ کے اندر تھا، وہ ڈیفینیٹلی برزخ کا پیریڈ تھا جو قیامت سے پہلے کا تھا۔ تو یہ تو بالکل بہت امپورٹنٹ ایک بنتا ہے معاملہ۔ تو تین چیزیں یہاں پر انہوں نے ڈسکس کی، ایک تو خود برزخ، پھر اس کے بعد شہداء کی حیات، اور پھر تیسری چیز جو یہاں پر ہے وہ ہے ان لوگوں کے حوالے سے جو فرعون والے ہیں، اور ان کے عذاب کو ڈسکس کیا۔ اب جو چیز اس کے اندر جو غور کرنے والی ہے وہ یہ، یہ بتائیے کہ جو شہداء کی زندگی ہے اگر وہ برزخ والی ہے تو پھر اس کے بعد مردہ ہے کون؟ اس لیے کہ برزخ کی زندگی تو سبھی کے لیے، وہ کون ہے جس کے لیے پھر برزخ کی زندگی نہیں ہے؟ برزخ کی زندگی تو سب کے لیے، ایک انسان ہے جو شہید نہیں ہوا تو وہ برزخ میں نہیں ہے،
वो भी तो बरजख में है। तो फिर उसके बाद ये कहना इसका कोई मतलब बाकी नहीं रहता कि मत कहो उनको कि जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए गए उनको मुर्दा मत कहो, बल्कि वो जिंदा है मगर तुम्हें शऊर नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है। फिर तो ये कहना चाहिए किसी को भी मुर्दा मत कहो। आप मेरी बात समझ रहे हैं? गौर कीजिएगा कि अगर दुनिया है, बरजख है, आखिरत है, ठीक है जी, एक इंसान दुनिया से गया तो आप उसको क्या कहते हैं? मुर्दा। जब वो दुनिया से गया, ठीक है जी, तो यहां पर ये मुर्दा हो गया और यहां से इसका ये फेज शुरू हो गया, ठीक है। जब वो मुर्दा होकर बरजख में पहुंचा, हमने कहा एक बरजख की जिंदगी होती है। ये बरजख की जिंदगी किसके लिए? इसी मुर्दे के लिए तो है। इस मुर्दे के लिए जो बरजख की जिंदगी है वो किसके लिए? टॉम, डिक, हैरी, सबके लिए। वो एक काफिर के लिए भी है, मुशरिक के लिए भी है, मोमिन के लिए भी है, मुसलमान के लिए भी है, ठीक है जी। काफिर, मुसलमान, मोमिन, हर एक के लिए। अब इसमें से अगर आप किसी को इस्तिस्ना करना चाहते हैं तो आपको कहना पड़ेगा कि यहां पर वो अफराद जिनको कहा जा रहा है कि इनको मुर्दा मत कहो या मुर्दा मत समझो, वो इससे बहुत बालातर है मामला, वरना ये चीज तो सबके लिए कॉमन है। ये नुक्ता खुद हज़रत अल्लामा नक़वी साहब ने इसको लिखा भी है, इस चीज को उन्होंने बयान भी किया है। अच्छा, अगर आप देखें सूरह यासीन के अंदर एक केस आता है जहां पर एक शख्स है कि जो नबियों की मदद करने के लिए आता है। क्या आयत है वो? भागता हुआ आया। या कौम तबेउल मुरसलीन इत्तबेउ मन ला यसलुकुम अला अजरिन वहुम, ए कौम इत्तबा करो रसूलों की जो तुमसे कोई अजर भी नहीं चाहते। वो भागता हुआ आया और उसने मदद की। हबीब नज्जार जो नाम आया उनका, उनके साथ कौम वालों ने क्या किया? क्या कर दिया? कत्ल कर दिया उनको। फिर उसके बाद उन्होंने क्या कहा? कीलत खुलिल जन्ना, उनके लिए कहा गया कीलत खुलिल जन्ना, उनसे कहा गया कि जन्नत में दाखिल हो जाओ। काला अलई तौमी आलमून बेमा गफ़र अली रब्बी वज अलनी मिनल मुकरमीन, काश मेरी कौम जानती कि क्यों मुझे खुदा ने इतनी इज्जत दी और मुझे माफ़ भी कर दी। जी ऐसा ही है, ये जो आप कह रही है ना, इसी का एहतमाल दिया है अल्लामा नक़वी साहब ने। जो इस बात के कायल नहीं है वो उसके अंदर भी कहते हैं कि साहब ये बरजख वाली ही जन्नत है, ठीक है। यानी ऐसा नहीं है कि दूसरों को नहीं पता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि वो बहुत बड़ा करीना बनता है। तो वहाँ पर यह कहा जाए वकीलत खुलिल जन्ना, जब उनसे कहा गया जन्नत में दाखिल हो जाओ तो उन्होंने ये कहा। तो इन लोगों ने जो हमारे मोहतरम जो उलमाए कराम हैं उन्होंने कहा कि नहीं साहब वो जन्नत भी बरजक की ही जन्नत है। मगर ये सवाल बहुत इम्पॉर्टेंट है कि साहब अगर ये सब कुछ बरजक का ही है तो फिर बरजक के अंदर तो सभी हैं, खुद फिरौन वाले जो हैं वो भी जिंदा हैं, तो फिर आप उनको भी कह दीजिए कि उन ठीक है उनको भी मुर्दा मत कहो। तो मुर्दा तो फिर कौन है? फिर तो मुर्दा कोई भी नहीं है, फिर तो सभी जिंदा हैं। अगर आप शहदा के लिए ये कह रहे हैं कि जनाब अली उनकी मौत को मौत ना कहो, उनको मुर्दा ना कहो, तो फिर उसके बाद उनका मामला बरजख से कुछ बालातर होना चाहिए डेफिनेटली, जिसकी तफसील हमारे पास नहीं है। वो तो खुद कुरान ने कहा लाकिन लाता शऊरून, तुम्हारे पास शऊर नहीं है, सही बात है, लेकिन मामला उससे बालातर होगा, ऐसा नहीं होगा। नहीं, इंसाफन यही है कि मुर्दा सारे मुर्दा हैं इनके अलावा, या जिनको शहदा के साथ मुलहक कर दिया जाए, कुछ हैं कि जिनको कहा गया शहदा के साथ इनको मुलहक किया जाएगा। मसलन अगर खातून है और डिलीवरी के दौरान उनका इंतकाल हो जाता है, तो बाज़ रिवायत इस तरह की आई हैं कि उनको भी उसके साथ मुलहक किया जाएगा। जी बीबी, क्या चीज़? हाँ डेफिनेटली, देखिए ना, वक्त तो है हतमन, अब क्या जगह नहीं होगी? इंसान जो है वो ज़र्फ़ ज़मान व मकान के अंदर तो मुक़य्यद है ना बीबी। जब हम हैं मिसाल के तौर पर यहाँ पर खड़े हैं,
तो ये वो स्पेस है कि जो मैंने कवर किया हुआ है, मैं यहाँ से यहाँ आ गया, तो ये अब मेरी एक लिमिट है ना, उससे मैं बाहर नहीं जा सकता हूँ। अगर आप कैद कर दें तो वो चार दीवारी उसकी लिमिट है, अगर आप कैद ना करें तो बहरहाल दुनिया उसकी लिमिट है, कायनात उसकी लिमिट है, यूनिवर्स उसकी लिमिट है। जब एक इंसान इंतकाल कर जाता है तो इस लिमिट को तो क्रॉस कर जाता है डेफिनेटली, मगर क्या उसके बाद वो लिमिटेड नहीं रहता? क्या उसके बाद वो अनलिमिटेड हो जाता है? ऐसा नहीं, कहीं ना कहीं उसकी बहरहाल लिमिट्स ड्रॉन हैं। ज़माने के एतबार से ये कयामत तक है, बरज़ख का पीरियड, और बहरहाल जो लिमिट्स हैं वो कुछ ना कुछ लिमिट्स हैं। क्या लिमिट्स हैं नहीं मालूम। सही, इसमें कोई मसला नहीं है, आ सकती है, क्या प्रॉब्लम है उसमें? आएगी बात आगे। वो तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि सारे मोमिन जिंदा हैं, फिर ये हुआ कि सारे मोमिन जिंदा हैं। ये तो आप तावील कर रही है ना, यानी ये नहीं, अभी तो बात हो रही है बरज़ख की। बरज़ख के बाद कयामत में तो सभी जिंदा हैं, कयामत में तो सभी जिंदा हैं, बात ये नहीं हो रही है, बात हो रही है, हो ही रही है बरज़ख की। इससे कि दुनिया से गए और अभी कयामत नहीं आई है, अभी उनका स्टेटस क्या है इस वक्त? ये वो अफराद हैं कि जिनको आमतौर पर मुर्दा कहा जाता है, सबको मुर्दा कहा जाता है, शहदा को भी कहा ये मुर्दा है। खुदा ने मुताल ने कहा कि ना इनको मत कहो, तो इनको ना कहो, तो दूसरों को कहना दुरुस्त है, इनको ना कहो। तो इनका जो स्टेटस है वो डेफिनेटली बरज़ख से बालातर होना चाहिए, वरना बरज़ख की जिंदगी सबके लिए, ये है वो बुनियादी नुक्ता जो दकीक है। वो एक अलग चीज़ है, वो इख्तियारात जो हैं वो एक अलग बहस है, इख्तियारात दिए जाएं ना दिए जाएं, पहले ज़िंदगी तो साबित हो। एक इख्तियार है दूसरों के लिए, एक इख्तियार है खुद के लिए। वो जो जन्नत के अंदर चला गया उसके इख्तियारात का क्या कहना है यार, सीधी सी बात है, बहुत बालातर मामला है उसका। बेशक केस ये है कि पहले ज़िंदगी तो इस्टेब्लिश हो, पहले ज़िंदगी तो साबित हो। यहाँ पर जो बरज़ख है वो बेशक बिल्कुल सही है बरज़ख, मगर क्या ये शोहदा का जो मामला जो यहाँ पर हमारे मोहतरम ने लिखा है, जो बहुत बुज़ुर्ग आलिम है, उससे मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि दूसरे आलिम जो है उन्होंने भी इस बात के ऊपर काउंटर किया, मुझे कभी भी ये हज़म नहीं हुआ, मैं इंसाफ की बात आपसे अर्ज़ करूँ, फिर इन्होंने भी लिखा, आगा मकारिम ने भी लिखा, दूसरे भी बात बुज़ुर्गान ने लिखा, मगर नकन साहब की इस बात में बहुत ज़्यादा वज़न है, बहुत ज़्यादा वज़न है, अगर आप लॉजिकली सोचें, जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया। जी मेरे पास तो 262 है, ठीक है जी। अब उसके बाद ये बरज़ख के ऊपर इतनी बात करने के बाद आगे बढ़िए, बरज़ख ही अभी कंटिन्यू हो रहा है। इंसान की बरज़खी ज़िंदगी का पहला मरहला उसके बदन से कब्ज़े रूह होते ही शुरू हो जाता है, ट्रू। इंसान को सुपुर्द-ए-खाक करने के बाद बहुत सी अहादीस के मुताबिक खुदा के फरिश्ते उससे तौहीद, नबूवत और बाज़ अकायद व अहकाम के बारे में कुछ सवालात करते हैं। मालूम है कि एक मोमिन की तरफ से इन सवालात के जवाब और काफिर के जवाब में फ़र्क होगा। अब ये जवाब उसी परफॉर्मेंस पर बेस करते हैं जो उसने दुनिया में दी है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पर कोई अलग कोई चैप्टर शुरू हो रहा है। नतीजे के तौर पर मोमिन के लिए कब्र और बरज़ख मजहर रहमत यानि रहमत ही की एक जगह बन जाती है, और कुफार और मुनाफिकीन के लिए अजाब इलाही की जगह बन जाएगी। कब्र में फरिश्तों की तरफ से पूछे जाने वाले सवालात और उस जगह का मोमिनीन के लिए रहमत और कुफार के लिए अजाब बन जाना हमारे मुसल्लम दीनी अकायद में से है, यानी इसके ऊपर किसी किस्म का कोई शक और शुबा नहीं। कब्र हकीकत में बरज़खी ज़िंदगी का आगाज़ है जिसका सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा। जो कुछ हमने ऊपर बयान किया उसके बारे में उलमाए इमामिया ने अकायद की किताबों में वजाहत की है। शेख सदूक अपनी किताब एतकादात में लिखते हैं, ये एतकादिया कहलाता है, एतकादिया शेख सदूक, बहुत मशहूर किताब है शेख सदूक अलैह रहमा की, एतकादिया शेख सदूक, एतकादात भी कहते हैं एतकादिया भी कहते हैं। वो लिखते हैं कि कब्र में सवाल के बारे में हमारा एतकाद ये है कि ये हक है, और जो कोई इन सवालात का सही जवाब देगा उसके लिए रहमत इलाही है, और जो इन सवालात का सही जवाब न देगा अजाब खुदावंदी में गिरफ्तार होगा। शेख मुफीद किताब
तसहीहुल एतिकाद में लिखते हैं, ये क्या है तसहीहुल एतिकाद, एतिकाद की तसही, तसही करना है ना सही करना, यानी एतिकादिया शेख सदूक पे जहाँ जहाँ उनको एतराज़ात थे उन्होंने उससे इख्तलाफ अपना वहाँ पर लिखा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट दौर था जिसके अंदर ये हमारे अकायद जो है मुदवन हो रहे थे, जैसे कि मासूमीन की तरफ से जितना हेरिटेज था वो आ चुका था, ग्यारहवें इमाम तक जितनी चीज़ें आनी थी आ चुकी थी, गैबत सुगरा के अंदर जो चीज़ें मिलनी थी वो मिल चुकी थी, अब गैबत कुबरा का पीरियड है और चीज़ें जो हैं वो अब बिल्कुल प्योरीफाइड उसका एक वर्जन आ रहा था। तो उसके अंदर शेख सदूक अलैह रहमान ने किताब लिखी जो बहुत इंपॉर्टेंट बनी, आज भी उसको पढ़ाया जाता है, पढ़ी जाती है वो किताब एतिकादिया शेख सदूक। फिर शेख मुफीद ने कुछ इख्तलाफात उनसे किए, उन्होंने कहा कि नहीं यहाँ पर मैं शेख सदूक की इस राय से थोड़ा सा इख्तलाफ करता हूँ, तो उसके अंदर उन्होंने किताब लिखी तसहीहुल एतिकाद। फरमाते हैं कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सही रिवायतें नकल हुई हैं जिनसे पता चलता है कि अहले कुबूर से उनके दीन के बारे में सवाल होगा, और बाज़ रिवायात में आया है कि जो दो फरिश्ते इंसानों से कब्र में सवाल करने के लिए मामूर हैं उनके नाम नकीर व मुनकर हैं। मुनकर से मुराद अजनबी सूरतों वाले, ठीक है जी, ओके। इसके बाद वो मज़ीद लिखते हैं, कब्र में सवाल होना इस बात की दलील है कि मुर्दे कब्र में ज़िंदा होते हैं, यानी इस लेवल की ज़िंदगी तो सबके लिए, इसके बाद उनकी ये ज़िंदगी क़यामत तक जारी रहती है। ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी ने भी अपनी किताब तजरीदुल एतिकाद में ज़िक्र किया है कि अजाब कब्र वाक़ होगा, यानी जिन पर होना है उन पर वाक़ होगा या हो सकता है, क्योंकि ये अकली तौर पर मुमकिन अमर है। ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी का मतलब फ़ौरन समझ जाइए कि फ़लसफ़ी, ये ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी जो हैं वो प्योरली फ़लसफ़े के आदमी, दूसरे उलूम पर भी उनकी बड़ी गिरफ्त है मगर आज भी उनको एक साइंटिस्ट के तौर पर और उसके मैथमेटिशियन के तौर पर बहुत माना जाता है। ये अकली तौर पर मुमकिन है और इस सिलसिले में मुतवातिर रिवायतें भी नकल हुई, यानी हदीसें भी ऐसी जो मुतवातिर हैं वो भी नकल हुई हैं। दीन इस्लाम के दीगर मज़ाहिब के अकायद से मरबूत किताबों का मुतालआ करने से भी वाज़ेह हो जाता है कि इस अकीदे पर तमाम मज़ाहिब इस्लामी का इत्तेफाक है, यानी मुसलमानों के फ़िरक़ों में इस पर कोई इख्तलाफ नहीं है, और सिर्फ एक शख्स ज़रार बिन अमर के बारे में यह अकीदा मंसूब हुआ है कि वो अजाब कब्र का मुनकिर था, वो कहता था ये हो ही नहीं सकता ये, ठीक है जी। लेकिन बाद में फ़िलासफ़ा वगैरह में से बाज़ ने कई ने इस पर एतराज़ात किए, लेकिन ये कि दीनी जो उपूछ रखने वाले हैं उनका मामला ऐसा ही है। अच्छा ठीक है जनाब, इसके अंदर बहरहाल बरज़ख़ की ज़िंदगी के अंदर एक ग्रोह के बारे में ये भी मिलता है कि उसका जो भी मामला होगा उसके बाद उसको सुला दिया जाएगा। एक तो यह कि रौज़तुन मिन रियाज़िल जन्ना जो कब्र है, यानी कब्र से मुराद ज़रूरी नहीं है कि एक इंसान कब्र के अंदर जाए, कुछ और कर दिया उसके साथ जो भी किया गया जलाकर खाक कर दिया गया, दरमियान का जो पीरियड है चाहे वो कब्र में हो या कहीं पर भी हो, रौज़तुन मिन रियाज़िल जन्ना या वो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है, ये हदीस मौजूद है। एक ये है कि कुछ अफराद वो होंगे कि जिनको सुला दिया जाएगा और फिर उनको क़यामत में जगाया जाएगा, यानी जो भी उनका इनिशियल मामला हो गया उसके बाद फिर उनको सुला दिया गया। तो ये तीन कैटेगरीज इसकी बुनियादी तौर पर बनती है भाई, इससे ज़्यादा तो हम में हिम्मत नहीं है। अब आधा घंटा आप लोगों की मर्ज़ी है, जो आप लोगों करना है करें। क्या चीज़ ये भी कुरान के अंदर आया है, ये भी कुरान में है, किसने हमें हमारी कब्रों से हमारे ख्वाबगाहों से उठा दिया, ये सूरह यासीन के अंदर आया है कि वो लोग कहें किन्होंने हमें हमारे ख्वाब बोलो, नहीं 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 क़यामत के दिन ही का जिक्र है। सूरह यासीन में देखिएगा, सूरह यासीन के अंदर ये मौजूद है कि उनसे ये कहा जब उनको उठाया जाएगा तो ये कहेंगे किन्होंने हमें हमारे ख्वाब गाँव से उठा दिया। जी दुरुस्त है, बिल्कुल सही फरमा रही हैं आप कि उसका नतीजा ये है कि उनका जो अजाब है वो पूरे का पूरा क़यामत के दिन के लिए रखा गया है। कब्र के अजाब का एक बेनिफिट ये बयान किया गया है बास केसेस के अंदर बरज़ख़ का, कि अगर खुदा ना करे खुदा ना करे खुदा ना करे और सौ मरतबा खुदा ना करे, कि अगर मोमिन का कोई मामला ऐसा है, कई चीज़ें हैं ना, देखें एक तो ये है कि इंसान गुनाह करे और गुनाह करने के बाद इसी दुनिया के अंदर उसका मामला जो है साफ़ कर दिया जाए, छोटी मोटी कोई पनिशमेंट दी और ख़त्म हो गया, या उसने खुद ही तौबा की और एज़ अ रिज़ल्ट जो है वो अपने
कि इसको सही कर लिया, ठीक है जी। एक ये है कि नहीं किया भाई, फिर अब क्या होगा? अगला मरहला ये है कि मौत के वक्त थोड़ी सख्ती देकर उसके मसले को यहीं पर ख़त्म किया जाए। फिर भी अगर उसकी गड़बड़ ज़्यादा थी तो कब्र के अंदर कुछ अजाब के ज़रिए से उसके मामले को ख़त्म किया जाए ताकि क़यामत के दिन वो फ्रेश हो, ये कहा गया। तो ये उसी सूरत में पॉसिबल है ना कि जब कब्र के अंदर उसको सुलाना दिया जाए, बल्कि उसका जो मामला है वो जिसको हम कहें कि फ़्रेश रहे और उसको वहीं पर सेट किया जाए, सेटल किया जाए, फिर जब क़यामत के दिन वो आए तो ख़त्म हो चुका हो मामला उसका, या रिलेटिवली बहुत कम पनिशमेंट उसकी बाकी हो मैदान क़यामत के लिए। लेकिन अगर ये सब कुछ नहीं होता तो फिर तो सबका सब क़यामत के लिए होगा। लेकिन आप देखें कि फिरौन जैसों के लिए कहा गया कि नहीं, उसको तो यहाँ पर भी पनिश किया जाएगा और क़यामत के दिन भी पनिश किया जाएगा। तो केसेस मुख्तलिफ है, उसका फैसला खुदा ने करना है, वी कैन नॉट बी जजमेंटल, हम उसके ऊपर फैसला नहीं कर सकते, फैसला खुदा ने करना है उसके अंदर कि किसके साथ क्या सलूक करना है। इन प्रिंसिपल ब्रॉडली दो कैटेगरीज है, या ये जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है। कुछ अफराद वो हैं बहरहाल कि जिनको इनिशियल हिसाब किताब के साथ फिर कब्र के अंदर सुला दिया जाएगा, मरे और मरने के बाद वो सो गए, फिर उसके बाद उनको उठाया जाएगा मैदान क़यामत में, यानी विदाउट हैविंग एनी सेंस ऑफ प्लेजर और पनिशमेंट। ये मेरा मकसद है। वरना तो फ़र्ज़ कीजिए कि अगर एक जो मोमिन है वो भी अगर कब्र के अंदर है और जन्नत ही के बागों में से उसका बाग है तो वो आराम करना चाहे तो कौन मना कर सकता है उसको, जबकि उसको आराम की कोई हाजत नहीं है, थकन नहीं है, मगर एक रिलैक्स होना चाहता है, इन्जॉय करना चाहता है, नींद को इन्जॉय करना चाहता है, तो मना नहीं है। बात तो ये है कि सेंसलेस कर देना उसको, बिल्कुल ख़त्म कर देना, इसकी बात हो रही है, ठीक है जी। आइमा गराम का मामला हर चीज़ से बालातर है, उसके अंदर तो ये है कि यानी बरज़क के अंदर जैसे हम तो कह रहे हैं कि शोहदा का जो मामला है वो भी बरज़क से बालातर होना चाहिए, आम जो बरज़क का मामला है, तो अहले बैत का मामला तो उनसे बहुत बालातर है। बरज़क के मामले के अंदर आले मोहम्मद ने थोड़ा डराया है, सीधी सी बात तो ये है, उन्होंने कहा क़यामत में तो हम होंगे शफात के लिए, यानी शफात वो वाली शफात नहीं जैसे थानेदार वाला स्टाइल होता है, वो नहीं माशाल्लाह, यानी खुदा की बारगाह में हम दुआ करेंगे तुम्हारे लिए, खुदा हमारी दुआओं को कबूल करेगा, लेकिन ये है कि कब्र के लिए तैयार होकर आना। तो एक तो ये है कि मसलन मैं यमुत यरानी, अमीरुल मोमिनीन का बहुत मशहूर जुमला है कि जो मरता है मुझे देखता है, एक तो ये है, मगर क्या वो देखना, एक तो सुकून का बायस है कि मौला की ज़्यारत हो गई, तो परवरदिगार के नुमाइंदे खुदावंद मुताल के, तो कोई हर्ज भी नहीं है और अच्छी बात है, लेकिन क्या ये उस मौके पर अजाब की तख़फीफ वगैरह के अंदर भी कोई किरदार अदा करेंगे? कर तो सकते हैं, लेकिन डराया है छठे इमाम ने ख़ास तौर पर कि कब्र के लिए तैयार होकर आना। दोनों पर, ये तो हमने अर्ज़ किया आपकी खिदमत में कि कुछ रूहानी अजियतें कुछ जिस्मानी, झलना ये जिस्म का काम है, जो रूहानी जो कल्बी जो कैफियत होती है अफसोस का होना, हसरत का होना, पछतावा, ये रूहानी है। ये बहुत अच्छा सवाल है जी जी, इसके अंदर जिस्म के हवाले से भी आया है, कब्र के हवाले से या बरज़क के हवाले से जिस्म का भी आया है, बाज़ ने इसके अंदर जिस्म मिसाली की भी बात की है कि एक टेम्परेली एक जिस्म दे दिया जाएगा जिसके अंदर उसको लौटा दिया जाएगा, ये भी है इसके अंदर कहा गया है, जिसमें मिसाली यानी समथिंग सिमिलर टू दिस बॉडी वैसे कुछ उसको दे दिया जाएगा। जी उसके अंदर दोनों इम्कान हैं बीबी, दोनों इम्कान हैं। एक इम्कान ये भी है इसके अंदर कि क़यामत, अब ये थोड़ी सी बहस दूसरी तरफ चली जाएगी, मगर बहरहाल इसका एहतमाल दिया गया है। एक तो वही बरज़क की बात की गई कि ये बरज़क का मामला है और वहाँ पर वो जो केस हो रहे थे वो सारे के सारे बरज़क से मुतल्लक थे। एक इम्कान इस बात का भी दिया गया है जो कि बहरहाल इम्कान की हद तक तो डिस्कस किया जा सकता है कि क्या क़यामत बस यही है या इससे पहले भी क़यामत आ चुकी है। इसका ताल्लुक इस बहस के साथ है कि ये तो वो आदम है कि जिससे तुम पैदा हो गए, क्या उससे पहले भी कोई आदम थे कि जिससे कोई और पैदा हुआ, यानी ये इंसानों की जो पूरी एक जमीयत हमारे सामने है जो चली आ रही, तो क्या उससे पहले भी कोई था सिलसिला या नहीं था, और था तो क्या उनकी क़यामत आ चुकी है या नहीं आ चुकी है। ये बहसें हैं सारी, मैं इस पर कोई हतमी राय नहीं दे रहा ना मैं दे सकता हूँ, वही वाली बात कि सारे मामला तो गैब से मुतालक है। बाज़ रिवायात के अंदर इस तरह की बात आई है, मैं उनकी सनद पर कोई बहस नहीं कर रहा,
بعض روایات میں اس طرح کی بحث آئی ہے، باتیں آئی ہے کہ یہ تو وہ آدم ہے جیسے تم پیدا ہوئے، اس سے پہلے ایک اور آدم تھا، اس سے پہلے ایک اور آدم تھا، خلاصہ. تو پھر اس کے ساتھ بھی اس کو لنک کیا گیا ہے کہ صاحب یہ بعید نہیں ہے اور ممکن ہے کہ یہ ہو کہ صاحب وہ قیامت کسی اور کی ہو کہ جس کے بعد ان کے اوپر عذاب آ رہے ہوں. یہ ساری چیزیں بھی ڈسکس ہوئی، ڈسکس کی حد تک کہہ سکتے ہیں. باقی تفصیلات کیا ہیں خدا بہتر جانتا ہے، نہیں معلوم. نہیں نہیں، یہ تو پھر جنم پہ آپ چلے گئے تو آوگان ہو گیا نا، قطن نہیں، ہم آوگان کی بات نہیں کر رہے. تو دنیا میں، دنیا میں جنت کہاں سے آ گئی؟ نہیں، جنت کا مزہ تو نہیں ہے، لذت جسمانی بھی تو یہاں پر ہے، مگر اس کو تو ہم جنت نہیں کہتے نا. یعنی میں مثال کے طور پر آپ سے یہ کہوں کہ ہم کھا رہے ہیں، جنت میں بھی ہم کھائیں گے، تو ہم اس دنیا کے اندر جو کچھ کھا رہے ہیں اس کو ہم جنت تو نہیں کہیں گے. اسی طریقے سے ایک انسان ہے، وہ خدا کی قربت کو محسوس کرتا ہے، تو خدا کی قربت کا جو احساس ہے وہ بہت بڑی لذت ہے، مگر اس کو ہم جنت نہیں کہیں گے. جنت اس سے بہرحال ہٹ کر معاملہ ہے، جو دنیا سے ہٹ کر ہے. اس کے اندر دنیا ابتلا کی جگہ ہے، دار امتحان ہے. جنت اور جہنم تو نتیجہ ہے کہ جو اس پرفارمنس کی بنیاد کے اوپر انسان کو ملنے والا ہے. ٹھیک ہے جی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ آپ کا حامی و ناصر.